نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. تفسير سورة طه مکی سورت 8 رکوعات 135 آیات اور ترتیب کے اعتبار سے 20 نمبر پر, نزولی اعتبار سے 45 نمبر پر. اس میں 1351 کلمات ہیں اور 5466 حروف ہیں. نام اس کے حروف مقطعات کی وجہ سے, اور اگر ہم زمانہ نزول اور اس کے شان نزول کا حوالہ دیکھیں تو سورہ طہٰ مکہ کے متوسط دور میں, درمیانے دور کے بالکل پہلے پارٹ میں نازل ہوئی, اور اس کے ساتھ بنیادی طور پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کا واقعہ جو ہے وہ منسوب ہے کہ انہوں نے یہ سورت سنی اور پڑھی اور پھر ان کا دل اسلام کی طرف مائل ہوا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کا واقعہ کچھ ایسے آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھا کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کی دعائیں کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس واقعے سے پہلے دو دفعہ قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زبان مبارک سے سن چکے تھے. انشاءاللہ یہ واقعہ آگے آئے گا, لیکن دو دفعہ نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے قرآن سننے کے باوجود یہ ایمان نہیں لائے تھے. دل کی سختی تھی اور ضد اور ڈھٹائی تھی, اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہ تھا. اس کے بعد یہ موقع کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لانے کے وجہ سے سخت شدید مخالفت پر جمے ہوئے تھے. ان کا مزاج ویسے بہت اگریسو تھا. جب اسلام میں آئے تھے تب بھی بڑی دبنگ شخصیت تھی, اور پوری طرح اگریسولی پھر اسلام میں آئے تھے, اور جب اسلام کی مخالفت میں تھے تو تب بھی پوری اگریسولی مخالفت میں تھے. ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نعوذ باللہ قتل کا ارادہ کر کے نکلے, اور تلوار نیام میں سے نکالی ہوئی اور ہاتھ میں تلوار پکڑی ہوئی, اور تیزی سے بڑے بڑے قدم اٹھاتے ہوئے جا رہے. کسی جاننے والے نے روکا اور پوچھا کہ عمر کس ارادے سے جا رہے, حق گوئی تو تھی, سچے تو تھے, اب اپنی سچی بات بتائی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نعوذ باللہ قتل کا ارادہ کر کے جا رہا ہوں. اس شخص نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے کہا کہ وہاں جانے سے پہلے پہلے اپنے گھر والوں کی تو خبر لو. گھر والوں سے مراد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن اور ان کے بہنوئی. یہ وہی بہنوئی ہیں جن کا میں نے اس دن آپ کو واقعہ سنایا تھا. حضرت زید بن عمر نفیل کے بیٹے حضرت سعید بن زید, یہ وہ بیٹا ہے جس کے باپ نے راہ حق کے سفر میں, راہ حق کے لیے, حق کی تلاش کے لیے سفر کیا تھا, اور واپسی پہ جب ہلاک ہونے والے تھے تو آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کے دعا کی تھی, الہی میں تو نبی آخر الزماں پر ایمان سے محروم رہ گیا اور ان کے دید اور نظارے سے محروم رہ گیا, میرے بیٹے کو ان پر ایمان سے محروم نہ رکھنا. حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سابقون الاولون میں سے تھے. یہ ایک مظلوم کی, ایک مسافر کی, راہ حق کے مسافر کی, اور ایک باپ کی دعا تھی جو بیٹے کے حق میں قبول ہوئی. حضرت سعید نے اسلام قبول کیا تو حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر کی بہن نے بھی اسلام قبول کر لیا, اور یہ دونوں ازواج دین کے مددگار ازواج بن گئے. یہ دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کے گھر تشریف لاتے ہیں تو اس دن وہ حضرت خباب بن ارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سورہ طہٰ جو ہے اس کو پڑھ اور سمجھ رہے تھے. حضرت عمر جب باہر تشریف لائے تو انہوں نے اندر سے قرآن کے پڑھنے کی آواز سنی, اور بہت غصے کی حالت میں جب دستک دی, بہنیں تو بھائیوں کے قدموں کی چاپ پہچان لیتی ہیں, حضرت عمر کے وہ جو غصے کی حالت میں دی ہوئی دستک تھی اس کو حضرت فاطمہ نے پہچان لیا. حضرت خباب کو اور قرآن کے صحیفے کو چھپا دیا گیا اور دروازہ کھولا گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے غصے کی حالت میں داخل ہوئے اور فوراً ہی بھائی اور بہن اور بہنوئی سے پوچھا کہ تم کیا کر رہے تھے. یہ خاموش رہے. خاموشی کو دیکھ کر غصہ اور بڑا, مشتعل ہوئے تو بہنوئی کو پیٹنے لگے. اب جب بہنوئی کو پیٹنے لگے تو پھر حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھائی کے ہاتھ کو روکا اور شوہر کی حفاظت کے لیے آئیں.
हजरत उमर इतने गुस्से में थे कि उन्होंने बहन को भी धक्का दिया। जब हजरत फातिमा को धक्का दिया और वो गिर गई और उनका सर किसी चीज पे जा लगा तो उनके माथे से खून बहने लगा। राह हक में बहाया जाने वाला खून रायगा तो नहीं जाता ना। कुर्बानियां जो इस्तकामत और सबर से अल्लाह की राह में दी जाती हैं वो रंग तो जरूर लाती हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने जब बहन की पेशानी से खून बहता हुआ देखा तो दिल नरम हो गया। और याद रखिएगा, कुरान असर तभी करता है जब दिल नरम हो। इससे पहले दो दफा कुरान सुन चुके थे लेकिन वो जिद और ढिटाई ने दिल को सख्त कर रखा था। अब जब बहन के खून को देखा दिल नरम हुआ। और फिर सिर्फ ये दिल की नरमी नहीं थी, हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ऐसे गुस्से की हालत में उठी और पूरे एग्रेसिव तरीके से हजरत उमर रजी अल्लाह तआला उनको मुखातिब करके फरमाती हैं, देखो अगर तुम खत्ताब के बेटे हो तो मैं भी खत्ताब की बेटी हूं। ये जुर्रत, ये हिम्मत, ये शुजात, ये इस्तकामत, ये हक गोई, ये भाई को हिला के रख दिया। और फिर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला इतने मरूब हुए अपनी बहन की इस शुजात और जुर्रत से, इस्तकामत और सबर से, कि उन्होंने फौरन ही दरख्वास्त की कि तुम जो पढ़ रहे थे वो मुझे भी तो पढ़ाओ। बहन ने फौरन ही कहा, क्योंकि कुरान की आयत नाजिल हो चुकी थी, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहिरून, कि इसको पाक साफ लोगों के अलावा कोई नहीं छू सकता। इंशाल्लाह आगे आयत आएगी तो मैं हवाला दूंगी। हजरत फातिमा ने कहा कि आप तो नापाक हैं। अब तलब इतनी बढ़ चुकी थी, गए, गुसल किया, पाक साफ हुए, हजरत खबाब से ये कुरान पढ़ा और दिल बदल गया। अल्फाज थे, वाह कलाम तो बहुत खूबसूरत है, कलाम तो बहुत खूबसूरत है। अब इस बहन के दरवाजे से आए किसी और इरादे से थे, गए किसी और इरादे से। याद रख लीजिए, दिल रहमान की दो उंगलियों के दरमियान है। लोगों को दावत हर मौके पर देते रहें, दिल उलट पुलट होता है। कभी किसी वक्त किसी हालत में अल्लाह का कलाम असर कर जाता है। एक दफा दो दफा दावत देने के बाद रुक ना जाया करें, मायूस ना हो जाया करें। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने तीसरी दफा कुरान सुना था तो दिल बदल गया था। हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दारे अरकब में तशरीफ ले गए। जाते वक्त पहले और नीयत थी, अब और इरादा है। होता वही है जो मेरा रब चाहता है। नबियों की दुआएं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं कबूल होती हैं। इसीलिए तो कहती हूँ, मसनून दुआओं को याद कर लीजिए और अपना लीजिए। हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला को आते हुए देखकर सहाबा इकराम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तस्करा किया कि उमर आ रहे हैं। आपने फरमाया दरवाज़ा खोल दो, दरवाजा खोल दो। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला तशरीफ लाए, घुटनों के बल गिर गए। नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक पर इस्लाम कबूल किया, कलमा पढ़ा। वादी मक्का में तकबीर की आवाज गूंजी और ये गूंजने की वजह कौन थी? ये एक बहन थी। फातिमा बिनते खत्ताब जैसी बहनें उम्मत के रवैये, उम्मत के हालात बदलने का जरिया बन गई। उमर रजी अल्लाह तआला को उमर फारूक बनाने वाली एक बहन थी। औरत के किरदार को समझिए, औरत की ताकत को समझिए। अपनी कुव्वतों, अपनी ताकतों और अपनी इस्तेदाद को कम मत समझिए। हम कमजोर नहीं हैं। औरत अगर माँ है तो मोहब्बत से बदलती है, वो बीवी है तो अपनी अंदाज से बदलती है, वो बहन है तो उसका अंदाज फातिमा बिनते खत्ताब जैसा है, वो बेटी है तो फातिमा तो जहरा जैसी बेटी है। इस्लाम की औरत बहुत मजबूत है। अल्लाह सुभाना ताला हमें अपनी ताकतों और सलाहियतों को समझने और हिकमतों और मोहब्बतों से अपने दीन को अपने घर के मर्दों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारी मदद फरमा, अल्लाह हमारी मदद फरमा, अल्लाह हमारी रहनुमाई फरमा, अल्लाह हमारी बातों में तासीर अता फरमा, अल्लाह हमें भी दर्द दिल और हिकमत सिखा। इलामा इकबाल के बड़े प्यारे अशार हैं, फारसी के अशार हैं, और मुझे ना अब इस ज़िंदगी के मरहले में आके अफसोस होता है, मेरे वालिद ने पर्शियन में फारसी में बीए ऑनर्स किया हुआ था और मुझे उर्दू का भी जितना इकबाल पढ़ाया मेरे वालिद ही ने पढ़ाई इकबाल की शायरी, लेकिन वो मुझे हमेशा कहा करते थे कि आओ मैं तुम्हें फ़ारसी में इकबाल पढ़ाता हूँ। और हमेशा कहा करते थे कि जितना हुसन इकबाल की शायरी में फ़ारसी में है ना, वो उर्दू में नहीं है। लेकिन बस आपको पता है कि जवानी का पीरियड ज़रा लाउबाली सा होता है। मैंने मुश्किल से वो उर्दू का तो कलाम इकबाल का बहुत ही उनसे पढ़ा और सीखा, लेकिन आज अफसोस होता है कि काश मैंने उनसे फारसी
भी पढ़ के उनसे इलामा इकबाल का कलाम पढ़ा होता। फारसी में वो शेर इलामा इकबाल का है जिसका मैं तर्जुमा आपको पहुंचा रही हूँ। हज़रत फातिमा बिन्ते खताबी के हवाले से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि ए बेटी हमारी शाम जवाल में है, ए बेटी हमारी शाम जवाल में है, तू हमारी सुबह तुलू कर दे। इसलिए इसके लिए तू क्या कर कि तू अहले नज़र और अहले फिक्र को कुरान सुना और दावत दे। तू जानती है कि तेरे कुरान के सोज की वजह से कितनी बड़ी तब्दीली आई थी कि उमर की हालत बदल गई थी। भाई उमर को किसने बदला था? एक मुसलमान बहन ने बदला था। अल्लाह हमें ऐसी मुसलमान माएँ बहनें और बेटियां बना दे और इस्लाम के गलबे और नूरे इस्लाम के गलबे में हमें अपना किरदार अदा करने की तौफीक अता फरमा दे। सूरा तौहा मक्की सूरत है, 8 रकुआत हैं, 135 आयात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तौहा ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى। तौहा, हमने ये कुरान तुम पर इसलिए नाजिल नहीं किया है कि तुम मुसीबत में पड़ जाओ, ये तो एक याद दहानी है हर उस शख्स के लिए जो डरे। नाजिल किया गया है उस जात की तरफ से जिसने पैदा किया है जमीन को और बुलंद आसमानों को, वो रहमान कायनात के तख्त के सल्तनत पर जलमा फरमा है, मालिक है उन सब चीज़ों का जो आसमान और ज़मीनों में है और जो ज़मीन और आसमान के दरमियान है और जो मिट्टी के नीचे हैं। तुम चाहे अपनी बात पुकार कर कहो तो वो चुपके से कही हुई बात बल्कि इससे मख्फी तर बात भी जानता है। वो अल्लाह है, उसके सिवा कोई खुदा नहीं, तुम्हें इस तो और उसी के लिए बेहतरीन नाम भी हैं। और तुम्हें कुछ मूसा अलैहि सलाम की खबर पहुंची जबकि उसने एक आग देखी थी और अपने घर वालों से कहा था। अच्छा जनाब, अब यहाँ से आगे हज़रत मूसा अलैहि सलाम का किस्सा है। हज़रत मूसा अलैहि सलाम का किस्सा कुरान में कहीं यकजा एक जगह पर मौजूद नहीं है, मुंतशिर पार्ट्स और अज्जा की शक्ल में मौजूद है और इसको मिला के हम एक कॉन्टीन्यूस रुदात की शक्ल में समझ लेते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को अगर हम देखें तो 4 अदवार और 4 पीरियड्स में तकसीम किया जा सकता है। पहला दौर उनकी वलादत से लेकर फिरौन के दरबार में पाला जाना और फिर उसके बाद कत्ल तक, फिर वहाँ से निकल जाना, मिस्र से मुंतकिल हो जाना, ये ज़िंदगी का जवानी और बचपन का पहला दौर। उसके बाद दूसरा दौर जब वो मदियन में हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की ज़ेरे तरबियत रहे, बकरियाँ चराईं, निकाह हुआ और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम नबी से उन्होंने दीन की तालीम और दीन की तरबियत हासिल की। तीसरा दौर वो जब वापस अपने अहले खाना को लेकर वापस मिस्र अपने आबाई वतन में आए और वहाँ पे फिरौन को दावत दी और वो मुखालिफत और वो सारी निशानियाँ और बनी इसराइल को इस्लाम की दावत देना। चौथा पीरियड वो जो आखिरी पीरियड है जब वो वापस मिस्र से निकले और समुंदर फटा और फिर वो सहरा के अंदर आबाद हुए और फिर सहरा ही में वफात तक वो कयाम का मामला रहा। तो ये 4 अदवार हैं। यहाँ पर कुछ अदवार का तस्करा आएगा, 2 अदवार का तस्करा, बल्कि 3 अदवार का किस्सा है। यहाँ पर जो तस्करा अब शुरू में आ रहा है ये वो तीसरा दौर है जब वो हज़रत शुएब से वापस अपने अहले खाना को लेकर बकरियाँ चराई, 8-10 साल निकाह हुआ और फिर वादा पूरा होने के बाद, निकाह होने के बाद अपने अहले खाना को लेकर वापस मिस्र पलट रहे। रात का सफ़र है, सहरा का इलाका है, सर्दी की रात है और अनजाना सफ़र है। उसमें ये रुदाद शुरू होती है, तुम्हें कुछ मूसा की खबर पहुंची जबकि उसने एक आग देखी, यानी रात का वक्त है और दूर से कोई चमकने वाली चीज नजर आई और अपने घर वालों से कहा। ये नहीं कहा कि मैं थक गया हूं, मैं यहां बैठा हूं, चलो बीबी को कहा कि तुम जाओ या छोटे बेटे को कहते कि तुम जाओ। नहीं, हदीस के अल्फाज हैं सैयदुल कौम खादिमुहुम, के कौम का जो सरबरा और कौम का जो सैयद होता है या ग्रुप का जो सैयद होता है ना, वो उनका खादिम होता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खुद उन्होंने तशरीफ फरमाया कि मैं जाता हूं और मैं एक आध अंगारा लाता हूं, या तो मौजूद नहीं है। उन्होंने 2 बातें बताई, या तो वो मैं आग लेकर आऊंगा और सर्दी की आग रात में तुम उस आग को ताप लोगे और कंफर्टेबल हो जाओगे, और या फिर ये कि मैं वहां जाऊंगा, वहां पे जाहिर है अगर आग जल रही है तो कोई बस्ती है और वो लोग मुझे रास्ता और रहनुमाई देंगे, शायद मैं तुम्हारे लिए एक आग का अंगारा लाऊं।
और यहाँ उस आग पर मुझे कोई रास्ते के मुतालिक रहनुमाई मिल जाए। वहां पहुंचा, ये तो समझ रहे थे ना कोई आग है। वहां पहुंचा तो पुकारा गया, ए मूसा मैं ही तेरा रब हूँ, जूतियां उतार दे, तू वादी ए मुकद्दस तुआ में था और मैंने तुझे चुन लिया है। ये वही थी, ये पहली वही थी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबुव्वत के लिए मबऊस कर लिया गया है, और ये पहली वही है जो अल्लाह सुबहाना ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कलीमुल्ला से उनको हम कलाम होकर दी। मैंने तुझे चुन लिया यानी नबी बनाने की खुशखबरी दे दी। सुन जो कुछ वही किया जाता है, याद रखिएगा जिन लोगों को अल्लाह चुन लेता है फिर उन्हें क्या करना है, वही की तालीमात को गौर से सुनना है। मुझे और आपको भी समाते कुरान के लिए चुना गया, हाँ अब एक कंबाइंड महफिल में तो नहीं अपने घरों घरों में चुना गया, लेकिन हमें गौर से सुनना है कुरान के अहकामात को। सुन जो कुछ वही किया जाता है, फिर कहने के बाद मुतवज्जे करने के बाद अल्लाह ने बेसिक सी इंफॉर्मेशन दी, मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई खुदा नहीं, तौहीद का पैगाम। फिर दूसरी बात, तू मेरी बंदगी और अतात कर। तीसरी बात, बंदगी और अतात के लिए, तौहीद की अतात के लिए क्या कर, मेरी याद के लिए नमाज कायम कर। फिर उसके बाद कयामत की घड़ी आने वाली, अकीदा तौहीद दे दिया, अकीदा आखिरत दे दिया, नमाज का हुक्म और बंदगी का तरीका सिखा दिया। मैं उसका वक्त मख्फी रखना चाहता हूँ ताकि हर मुतनफ़िस अपनी सही के मुताबिक बदला पाए। बस कोई कोई ऐसा शख्स जो इस पर ईमान नहीं लाता और अपनी ख्वाहिशात नफ्स का बंदा बन गया, तुझको उस घड़ी की फिक्र से ना रोके वरना तू हलाकत में पड़ जाएगा। गोया जो बुनियादी बातें बताई गई, अकीदा तौहीद बताया गया, अल्लाह की बंदगी और अतात का हुक्म दिया गया, नमाज का हुक्म दिया गया, अकीदा आखरत समझाने के बाद दुनिया में नाफरमानों की अताज से रोका गया, और फिर उसके बाद फिक्र आखरत की तरफ माइल किया गया। नबूवत देने के बाद अल्लाह ने पहली मुलाकात में ये पांच बुनियादी अनासिर और तसव्वुरात समझाए। ये बताने के बाद अल्लाह सुबहाना कोई लंबी चौड़ी तालीम नहीं है, कोई लंबा चौड़ा वही और अहकामाते इलाही हलाल हराम नहीं है, फाइव बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ इस्लाम समझाए। फिर अल्लाह ने पूछा, ये मूसा ये तेरे हाथ में क्या है? मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ये मेरी लाठी है, मैं इस पर टेक लगाकर चलता हूँ, इससे अपने बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ और भी बहुत से काम है जो मैं इससे लेता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से सीधा साधा सवाल पूछा गया था कि ये क्या है, और उसका सीधा साधा जवाब ये था कि ये मेरी असा है, ये मेरी लाठी है। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, उसका लंबा चौड़ा लाठी है, फला काम करता हूँ, फला ये है वो है, लंबा सा जवाब देने की कोशिश की। असल में मौका क्या है, अल्लाह की मुलाकात का, अल्लाह से हम कलाम होने का, अल्लाह की मुलाकात का मौका है। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सुन्नत और अंदाज नज़र आ रहा है कि अल्लाह की मुलाकात और अल्लाह से हम कलाम होने के मौके को लंबा कर रहे हैं, उसको खींच रहे हैं, उसको प्रोलोंग कर रहे हैं, उसको तूल देते हुए नज़र आते हैं। हमारी अल्लाह से मुलाकात कौन सी है, मोमिन की मेराज नमाज है। अल्लाह कुरान में सूरा बकरा में फरमाता है, यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाकू रब्बहुम, ये है नमाज जो रब से मुलाकात है। और वो जो फरमाया गया ना कि जब मेरा दिल करता है कि मैं अल्लाह से बात करूं तो मैं नमाज पढ़ता हूं, और जब मेरा दिल करता है कि मेरा अल्लाह मुझसे बात करे तो मैं कुरान पढ़ता हूं, तो ये नमाज हमारी अल्लाह से मुलाकात और अल्लाह से हम कलाम होने का मौका है। लम्हा फिक्र है, हम सोचें कि क्या हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह से इतनी मोहब्बत रखते हैं कि अल्लाह की मुलाकात और अल्लाह से हम कलाम होने के मौके को लंबे से लंबा करें, अपने क़याम को, अपने रकू को, अपने सजूद को तवील करने में हम कितनी मेहनत और कितनी मुशक्क़त और कितना शौक़ और शगफ रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना, बदतरीन चोर कौन है, और आपने फरमाया था बदतरीन चोर वो है जो नमाज के रकू और कौमे का चोर है। अल्लाह हमें उनमें ना बनाए, अल्लाह हमारी नमाजों में जमाओ ठहराओ हुसन और खुशू और खुजू पैदा फरमाए। अच्छा जनाब, अब जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी के इतने बड़े फ़ायदे बताए तो अल्लाह ने क्या कहा, फेंक दे इसको मूसा। उधर इतने फायदे, इतने बेनिफिट्स, इतनी यूजफुल होना लाठी का बताया जा रहा है, और अल्लाह सुबहाना ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि फेंक दे इस चीज़ को जिसकी तेरे लिए इतनी अफादियत और जो तेरे लिए इतनी मुफीद और इतनी यूजफुल और इतनी हेल्पफुल है। हज़रत मूसा ने क्या किया, उसने फेंक दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सुन्नत का दूसरा पैगाम जो वाकई में समझ में आता है वो क्या है,
याद रखिएगा, नबियों के सिर्फ किस्से और कहानियां सुननी नहीं होती हैं, रटनी नहीं होती हैं, आगे वैसे रिप्रोड्यूस नहीं करनी होती, उनमें से नबियों के उस्वा और उनकी सुन्नत के नमूनों को समझना होता है, असूल समझने होते हैं, पैगाम समझने होते हैं। असूल क्या है? असूल और पैगाम वाज़े तौर पर यह है कि हमारी जिंदगी में चाहे कोई चीज कितनी मुफीद, कितनी यूजफुल, कितनी सपोर्टिव, हमें कितनी पसंद क्यों ना हो, जब अल्लाह का हुक्म आए उसको छोड़ दो, अल्लाह का डोंट आ जाए, अल्लाह उसको हराम कह दे, अल्लाह उसको हदूद से तजावुज कह दे, तो हमें क्या करना है? अल्लाह के डोंट को मान के हमें उस चीज को तर्क कर देना है, उसको छोड़ देना है, उसको अवॉइड करना है, उसे इज्तनाब करना है। और यही सुन्नत मूसा अलैहिस्सलाम है और यही अंबिया अलैहिस्सलाम का तरीका, समेना व अतवाना का तरीका है। मसलन आप देखें, अल्लाह सुबहाना ताला हमें नमाज लिबास के अहकाम दे, अल्लाह सुबहाना ताला हमें लिबास के अहकाम दे, और अल्लाह फरमा दे लिबास तकवा जालिका खैर, के लिबास वो पहनो, हर वो लिबास जो बारीक है, जो चुस्त है, जो तुम्हारे जिस्म की हैयत को जाहिर करता है, वो लिबास जो उरिया है, जो सतर को कवर नहीं करता, उस लिबास को छोड़ दो और मुत्तकी का लिबास अपना लो। तो चाहे हमारे कितने बेहतरीन लिबास, हमारे उम्दा से उम्दा तरीन लिबास, वो महंगे से महंगा डिजाइनर लिबास है, वो हमें कितना पसंद है, हमें कितना महबूब है, उसमें हम चाहे कितने स्मार्ट, रिफाइंड, लेटेस्ट, पॉलिश्ड लगते हैं, लोग हमारी उसमें कितनी तारीफ और वाहवाह करते हैं, लेकिन जब अल्लाह का हुक्म हम पढ़ लेंगे कि इस लिबास को छोड़ दो, इस ड्रेस कोड को छोड़ दो, तो हमें क्या करना है? हमें उस लिबास को तर्क कर देना है। अल्लाह सुबहाना ताला कुरान में कहेगा जरू मा बकिया मिनर रिबा, छोड़ दो जो तुम्हारा बाकी बचा सूद में से, चाहे उसके साथ एक फैक्ट्री से दो फैक्ट्रियां बनती हो, चाहे उससे माल में बढ़ोतरी का इम्कान हो, चाहे उससे हम घर बैठ के आराम और सहूलत के साथ अपनी जिंदगी गुजारे हो, लेकिन जब मेरे रब का हुक्म आ जाएगा कि सूद को छोड़ दो, तो सूद को छोड़ देना है। मेरा रब कहेगा झूठ को छोड़ दो, चुगली को छोड़ दो, बेईमानी, धोखा, रिश्वत, फ्रॉड, जुल्म, ज्यादती को छोड़ दो, चाहे कितना फायदा हो रहा हो, चाहे कितनी मुफीद हो, चाहे कितनी दुनियावी तरक्की हो, उस डोंट के आ जाने के बाद उसको छोड़ देना है। अल्लाह सुबहाना ताला ने फरमाया कि इसको फेंक दो, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे फेंक दिया, और यक्का यक वो एक बहुत ही बड़ा सा सांप बन गया जो दौड़ रहा था। सांप बन गया तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने क्या कहा? इसे पकड़ ले, और इसको पकड़ ले और इससे डर नहीं, हम फिर इसे वैसा कर देंगे जैसी ये थी। सांप को पकड़ने का हुक्म, जो इतना जिससे डर लगता है, जिससे इतनी हैबत होती है, जिसके जहर का भी खौफ होता है, जिससे डसे जाने के बाद तकलीफ या मौत का भी इम्कान होता है, उसको पकड़ने का हुक्म दिया। ये डू था अल्लाह सुबहाना ताला का, ये अमर था अल्लाह सुबहाना ताला का, जिससे जान के जाने का डर था, जिससे तकलीफ और जहर की तकलीफ के आने का इम्कान था, लेकिन हजरत मूसा ने उसको थाम लिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सुन्नत का नमूना क्या है? जब अल्लाह का कोई हुक्म आ जाए, उस हुक्म की अतात में जितनी बड़ी जिस्मानी, माली, रूहानी, सोशल, साइकोलॉजिकल, इकोनॉमिक किसी किस्म की तकलीफ आने का इम्कान हो, लेकिन जब अल्लाह का हुक्म आ जाता है तो उसको क्या करना है? उसको कर लेना है, उसको कर लेना है। अल्लाह सुबहाना ताला, हम सूरह नूर पढ़ेंगे, सूरह अहजाब पढ़ेंगे, वहां अल्लाह हमें युदनी ना अलैहिन ना मिन जिलाबी बिहिन का हुक्म देगा, अल्लाह वकर नफी बयूत कुन्ना का हुक्म देगा, वला तबर्रुज ना, तबर्रुज करके घरों से ना निकलो, वो सारे हुक्म देगा। हाँ, उन अहकामात को मानने पर चाहे माली नुकसान हो, चाहे हमारे जॉब की तरक्की में खलल आ जाए, चाहे हमारी दुनियावी साख में खलल आ जाए, चाहे बरादरी और माशरा नक्कू बनाए, क्रिटिस करे, तनकीद करे, लेकिन जब अल्लाह का हुक्म आ जाएगा आपके अपने ड्रेस कोड के अंदर ये ड्रेस कोड शामिल कर लो, तो क्या करना है? उसको शामिल कर लेना है। अल्लाह सुबहाना ताला हमें बंदगी का ये तरीका सिखा दे, अल्लाह हमें समेना व अतवाना करने वालियां बना दे, सिर्फ किस्से सुन के झूमने नहीं, किस्से सुन के अपना तरबियत और तजकिया करने वालियां बना दे। अल्लाह सुबहाना ताला ने फिर उसको वैसा ही कर दिया, बड़ा सा अजदहा बना था और फिर वो वाकई हो गया। और जरा अपना हाथ अपनी बगल में तो डाल, कुछ रवायात में बगल आता है, कुछ में गरेबान, ये चमकता हुआ निकलेगा बगैर किसी तकलीफ के। ये दूसरा मौजा था एक अजदहा का मौजा, कि जब लाठी और असा फेंका जाता तो वो बड़ा सा एक अजदहा बन जाता था, और दूसरा मौजा के जब अपने गरेबान में या अपनी बगल पर हाथ डालते थे तो वो वाइट और चमक
दार ल्यूमिनस और वाइट होता था, और जो कुरान कहता है ना बगैर तकलीफ के, यानी उसको कोई बरस की बीमारी, कोई उसको ल्यूकोडर्मा की बीमारी यानी स्किन की कोई ऐसी बीमारी नहीं थी, एल्बिनिज्म नहीं थी, एल्बिनोज होते हैं ना जिनकी स्किन सारी वाइट होती है, तो इस किस्म की कोई मेडिकल प्रॉब्लम नहीं थी और कोई तकलीफ नहीं थी, वो वैसे ब्राइट चमकता हुआ वाइट हो जाता था, ये मूजज़ा था। अल्लाह ने फरमाया ये दूसरी निशानी है इसलिए कि हम तुझे अपनी बड़ी निशानियां दिखाने वाले हैं। फिर अल्लाह ने क्या कहा? अल्लाह ने नबूवत के लिए चुना, पांच बुनियादी बातें बताई, दो बड़े बड़े मोजज़ात दिए, और फिर उसके बाद क्या कहा? लॉन्च कर दिया किसके खिलाफ? अब तू जा फिरौन के पास जा। क्यों जा? क्योंकि वो सरकश हो गए। जब अल्लाह के बंदे अल्लाह के दीन के अहकाम से सरकश हो तो फिर उनके पास अल्लाह का दीन लेके जाना है। और हजरत मूसा अलैहि सलाम को फिरौन उस दौर की जो इतनी बड़ी मिस्र की रियासत जिसकी रुदादें और जिसके वो वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड उसके अहराम मिस्र आज तक मौजूद हैं, उस दौर की इतनी बड़ी रियासत और इतनी बड़ी ताकत के इतने बड़े हुक्मरान के सामने जा, ये काम छोटा नहीं था, ये बहुत बड़ा मरहला था, ये बहुत बड़ी एक्सपेडिशन थी और एक बहुत मुश्किल मरहला था। अल्लाह सुभान तआला ने जब ये हुक्म दे दिया कि तू जा फिरौन के पास, तो फिर समय ना व अतवा ना करने वाले हजरत मूसा अलैहि सलाम का रवैया क्या था? अल्लाह के हुक्म की अतात थी और अल्लाह के वादे पर तवक्कुल था और चल दिए थे। याद रखिएगा, जालिम हुक्मरान के खिलाफ कलमा हक पुकारना अफजल जिहाद है। इस अफजल जिहाद के लिए हजरत मूसा अलैहि सलाम चल पड़े, लेकिन जब चले मुश्किल तो थी, तो जब मुश्किल होगी तो फिर क्या किया? अल्लाह की तरफ रुजू किया, झोली फैलाई। ये वो दुआ है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जो हम क्लास के शुरू में पढ़ते हैं। और क्या कहा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने? अपने लिए भी हम ये दुआ मांगेंगे, अल्लाह मेरा सीना खोल दे, रब्बि श्रह ली सदरी, अल्लाह मेरा सीना खोल दे। किस चीज के लिए? अपने अहकामात के लिए, अपनी तालीमात के लिए। मूसा अलैहिस्सलाम ने भी यही मांगा था, हम भी क्लास में यही मांगते हैं और कुरान से पहले मांगते हैं कि अल्लाह जो तेरे अहकामात हैं, तेरे डूज हैं, डोंट्स हैं, हलाल हैं, हराम हैं, मेरा सीना खोल दे कि मैं खुले दिल और दिमाग से इनको समझ लूं, मान लूं, अपना लूं, और फिर मेरा सीना इस बात में भी खोल ले, दिल में कोई घुटन ना आए, मैं खुले दिल से इसको लोगों तक पहुंचाऊं। वह यसिर ली अमरी, इनको सुनना, मानना, अमल करना और फिर लोगों तक पहुंचाना मेरे लिए आसान कर दे। वाहलुल उक्ततम मिन लिसानी, और अल्लाह मेरी जबान की गिरा खोल दे। कुछ लोग कहते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ना ये दुआ इसलिए मांगी थी कि उनकी जबान में लुकनत थी और हल्का सा वो स्टैमर करते थे, और स्टैमर करने को वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के उस बचपन के वाक़े के साथ एसोसिएट करते हैं जिसमें कोई हदीस जो है वो हदीस से सही बात साबित नहीं है, ये ज़ईफ़ हदीस है। कि वो कहते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब फिरौन के महल में थे और छोटे से बच्चे थे, तो उस बचपन के दौर में वो फिरौन की गोद में बैठे और उन्होंने दाढ़ी को खींच लिया और नोच दिया, और फिरौन को बहुत ही गुस्सा आया और फिरौन ने कहा कि इस बच्चे को कत्ल कर दो। तो जो दरबारी थे उनमें से किसी एक ने कहा कि नहीं, आप इसको कत्ल ना कराएं, क्योंकि इसने कोई आपके लिए आपकी शान में गुस्ताखी या बेइज्जती या अहानत के लिए तो आपके साथ ऐसा नहीं किया, तो छोटा सा बच्चा है, इसे तो गैर इरादी तौर पर ये काम खेल खेल में हो गया। और फिर उसने सबूत के तौर पे कहा कि इसके सामने आग के अंगारे रखें और ये देख लीजिएगा मुँह में डाल लेगा, और हजरत मूसा ने पकड़ के अंगारे मुँह में डाल दिए और फिरौन ने छोड़ दिया। ऐसा कोई मामला साबित नहीं है सही हदीस से, और वैसे भी अगर आप रैशनली भी देखें तो एक छोटा सा बच्चा शायद अंगारों की तरफ हाथ बढ़ा हाथ तो सकता है और मैक्सिमम अंगारों को पकड़ तो सकता है, लेकिन अगर वो पकड़ेगा तो उसकी अपनी नॉर्मल नेचुरल जो बॉडी इंस्टिंक्ट्स है ना, फितरत उसकी उसको आग के अंगारे को छोड़ने पे मजबूर कर देगी जब हाथ जलेगा, और वो पकड़ के उसको मुंह में कभी भी नहीं डालेगा। तो लिहाजा ये वाकया दुरुस्त नहीं है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो ये दुआ की थी उसका मतलब ये था कि ये जो मेरे दिल में एक तंगी आ रही है ना, और इतने बड़े हुक्मरान के सामने मुझे लग रहा है कि मैं फरासत के साथ और रवानी के साथ और फसाहत के साथ बोल नहीं सकूंगा और मेरे जबान में एक बंदिश सी आ जाएगी, तो अल्लाह उस बंदिश को दूर करना। वह यफ़क़हू कौली, और अल्लाह जो मैं उनको बात बताऊँ, मैं तो समझाने पर कादिर ही नहीं हूँ, तो उनको समझा भी देना। और फिर दुआ मांगी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, वजअल्ली वज़ीरम मिन अहली,
कि अल्लाह ये काम बहुत ही मुश्किल है, मैं अकेला तो नहीं कर सकता। और वैसे ये भी याद रखिएगा, हम भी अगर दीन की दावत और तबलीग और दीन की अताती का काम करेंगे तो वो अकेले बहुत मुश्किल होता है। घर वालों में से कोई मुआविन, कोई मददगार, कोई सपोर्टर, कोई हेल्पर बन जाए ना, फिर बहुत आसान हो जाता है। तो हज़रत मूसा की तरह ये दुआ जो है ना, वो भी ज़रूरी इसको अपने हिस्से में शामिल कर लिया करें। मैंने बहुत से मुदरसिन को ये दुआ पढ़ते हुए देखा, लेकिन वजाली वज़ीरम मिन अहली की जो हिस्सा है ना, ये अक्सर लोग छोड़ जाते हैं। तो जब मैंने पहली दफ़ा कुरान पढ़ा तो मैंने रियलाइज़ किया कि ये दुआ का हिस्सा तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको तो ज़रूरी हमें शामिल करना चाहिए। और वैसे भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब शामिल किया था तो अल्लाह सुबहाना ताला ने हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को उनका मुआविन बना दिया था। तो आप लोगों से मैं ये दरख्वास्त भी करूँगी कि अपने अहले खाना को अपना मुआविन और मददगार बनाने की एक तो दुआ किया करें, और दूसरी बात है ये दुआ ज़रूर किया करें। और जब भी ये दुआ करें ना, अपनी फैमिली वालों में से जिसको आप आपकी ख्वाहिश है या जिससे आपको इम्कान लगता है ना कि वो आपकी सबसे ज़्यादा अच्छी सपोर्ट और हेल्प कर सकती हैं इस काम में, उसको ना इस दुआ के वक्त अपनी आंखों के सामने रखा करें और फिर दुआ किया करें, और अल्लाह ज़रूर ही मुआविन बनाता है। मेरा अपना ज़ाती तजुर्बा ज़िंदगी में मौजूद है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे लिए अपने कुंबे वालों में से एक वज़ीर, एक नायब मुकर्रर कर दे, हारून जो मेरा भाई है, और उसके ज़रिए से मेरे हाथ मजबूत भी कर दे और उसको मेरे काम में शरीक भी कर दे, ताकि हम मिलके दोनों क्या करें, हम खूब तेरी पाकी बयान करें और खूब तेरा चर्चा करें, क्यों तू तो हमारे हाल पर हमेशा निगरान है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सुन्नत का एक और तरीका नज़र आ रहा है कि उन्होंने क्या कहा, हम दोनों भाई जब इकट्ठे होंगे, मिलेंगे, तो हम क्या करेंगे, अल्लाह हम इकट्ठे हों, हम मिलें, एक दूसरे के सपोर्टर हों, और जब हम इकट्ठे हों तो तेरी पाकी, तेरी बुजुर्गी, तेरी बड़ाई के डंके बजाने की कोशिश करें। लम्हा फिक्र है, आप सोचें, हम अपनी बहनों के साथ इकट्ठे होके क्या करते हैं, हम अपने फैमिली टाइम पर इकट्ठे होके क्या करते हैं, हाँ चुगलियाँ, गीबतें। और बहनें इकट्ठी होती हैं तो या सिर्फ रेसिपीज डिस्कस होती हैं, या डिज़ाइनर जोड़ों की आउटलेट्स डिस्कस होती हैं, या प्रिंट्स डिस्कस होते हैं, है ना। अल्लाह हमें ज़िंदगी में अच्छे मकासद, फ़िक्र आखरत से आशना होने वाले मकासद अता फरमा दे। अब जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये भाई की दुआ की, नबियों की दुआ कबूल होती और दुआ के पीछे मकसद बहुत प्यारा था ना, तो अल्लाह ने फरमाया, दिया गया जो तूने मांगा है मूसा, हमने फिर तुझ पर एक मरतबा एहसान किया है, याद कर वो वक्त जबकि हमने तेरी माँ को इशारा किया था। ये मैंने आपको उस दिन भी बताया था, इज औहैना इला उम्मी कमा यूहा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा पर वही की गई थी। ये वही कोई नबूवत की वही नहीं थी, और वैसे भी हमें पता है कि नबूवत के लिए अल्लाह सुबहाना ताला ने सिर्फ मर्दों को मुंतखब किया है, औरतों को नबूवत की भारी जिम्मेदारी नहीं डाली गई थी। ये कोई नबूवत की वही नहीं थी, ये कोई वही इलाही वो नहीं थी, ये सिर्फ उस मसले में, उस सिचुएशन में जिसमें उम्मे मूसा थी, उनको मसाइल का हल अल्लाह सुबहाना ताला की तरफ से दिल में एक ख्याल डालकर समझाया गया था, ये वो वही थी। असल में क्या हालात थे अगर आप दोहरा लें तो, फिरौन ने, इस दौर के फिरौन ने एक ख्वाब देखा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत से पहले मिस्र के हुक्मरान फिरौन ने एक ख्वाब देखा था कि एक शख्स बनी इसराइल का, जो एक शख्स है, उसने मेरी हकूमत का तख्ता उलट दिया। अब जिस चीज़ से मोहब्बत थी उसके बारे में वो इनसिक्योर और गैर महफूज हो गया, और ये जालिम ने अपनी हकूमत और अपने तख्ते को कायम रखने के लिए क्या हुक्म दे दिया, जुल्म और बर्बरियत पर एक हुक्म दे दिया कि उसने ये कहा कि बनी इसराइल जो इनकी गुलाम और लौंडी कौम थी, इनको, इनके सारे बच्चों को, एक साल इनके बेटों को कत्ल कर दिया जाए, बेटियों को छोड़ देते थे, आएगा सूरह बकरा में भी किस्सा आता है, इनकी बेटियों को छोड़ देते थे और इनके बेटों को कत्ल करते थे। कुछ रवायात में ये भी पता चलता है कि एक साल बेटे कत्ल किए जाते थे और एक साल छोड़ दिए जाते थे। जिस साल हज़रत हारून अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे उस साल बेटों को छोड़ने का हुक्म था, जिस साल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे उस साल बेटों को कत्ल करने का हुक्म था। अब जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वलादत हुई तो उम्मे मूसा को जाहिर है, क्योंकि फिरौन के जो सिपाही थे वो तो जब उनको पता चलता था कि किसी घर में लड़का पैदा हुआ है तो वो तो जबरन उस घर में घुस जाते थे, माँ की गोद से वो दूध पीता बच्चा नुजायदा छीन लेते थे और उसको कत्ल कर देते थे। अब
हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जान का डर माँ को था। उम्मे मूसा को अल्लाह सुभाना ताला की तरफ से ये लाए अमल समझाया गया। क्या समझाया गया? एक और जगह कुरान में आता है कि इस बच्चे को दूध पिला, और दूध पिलाने के बाद क्या कर, इस बच्चे को संदूक में रख दे और संदूक को दरिया में छोड़ दे, दरिया उसे साहिल पर फेंक देगा और इसे मेरा और तेरा, मेरा दुश्मन और इस बच्चे का दुश्मन उठा लेगा। और अल्लाह सुबहाना ताला ने यहाँ पर यह भी वादा किया था, एक और जगह तस्करा आएगा, कि मैं इसको तुझसे मिला भी दूंगा और मैं तेरी आंखें ठंडी भी करूंगा। अब मैं वही बात दोहराऊंगी जो मैंने कल दोहराई थी, कि ये जो मसले का हल उम्मे मूसा को समझाया और सिखाया जा रहा है, अव्वल तो ये मुश्किल बहुत है। अपने छोटे से शीर खार नौ जायदा बच्चे को लकड़ी के एक ताबूत में डाल के उसको समुंदर की बेरहम या दरिया की बेरहम मौजों के हवाले कर देना एक माँ के लिए अपने हाथों से, पता नहीं मेरे घर में तो वो सिपाही आएंगे भी कि नहीं आएंगे, और शायद मैं इसको छुपा के कहीं बचा भी लूंगी, लेकिन अपने हाथों से उसको समुंदर में फेंक देना माँ के लिए एक इंतहाई मुश्किल मसला था, एक इंतहाई मुश्किल फैसला था। और दूसरी बात है, ये भी कोई नाउज़ुबिल्ला कोई प्रैक्टिकल हल नहीं लग रहा था, या तो शायद बच भी जाए और वहां तो अपने हाथों से समुंदर में फेंक देने का मामला था। लेकिन मैंने आपको कल भी बताया था सूरह मरियम में कि अल्लाह सुबहाना ताला की वही से जो लाए अमल बताया जाता है, हम कुरान में पढ़ें, हम हदीस के जरिए पढ़ें, जो मसले का हल हमें कुरान और हदीस से तजवीज मिलती है, वो चाहे आसान हो चाहे मुश्किल हो, चाहे पॉसिबल हो चाहे इम्पॉसिबल हो, चाहे हमें अपने दिमाग से रैशनल लगे या अनप्रैक्टिकल लगे, जो शख्स उस पर अमल कर लेता है वो दो भलाइयां कमाता है। एक तो अल्लाह की अतात और बंदगी का अजर कमाता है, और दूसरी बात है अल्लाह की बंदगी और अतात की वजह से अल्लाह की मदद, अल्लाह की मुआवनत और रहमत और बरकत उसके शामिल हाल जरूर हो जाती। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने वही किया जो इनके दिल में डाला गया था। क्या हुआ? क्या नाकाम हुई? क्या बच्चा हलाक हुआ? हुआ वही, अल्लाह ने माँ और बेटे को मिला भी दिया, क्योंकि अल्लाह का वादा सच्चा है, अल्लाह अपने वादे के खिलाफ नहीं करता, और अल्लाह जो मसाइल के हल लाए अमल तजवीज करता है वही बेहतरीन है और हिकमतों से माला माल। अल्लाह ने फरमाया, मैंने अपनी तरफ से तुझ पर मोहब्बत तारी कर दी और ऐसा इंतजाम किया कि तू मेरी निगरानी में पाला जाए। याद कर, जबकि तेरी बहन चल रही थी, फिर जाकर कहती थी मैं तुम्हें उसका पता बताऊं जो उस बच्चे की परवरिश अच्छी तरह करेगा, इसी तरह हमने तुझ पर तेरी माँ तक दी और उसकी आंखें ठंडी कर दी ताकि वो रंजीता ना हो। ये जो कहा जा रहा है कि हमने तुझ पर मोहब्बत तारी की, ये क्या रुदात थी? अब जब वालदा ने बच्चे को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को समुंदर में डाल दिया और समुंदर दरिया की मौजें जो हैं उनको लेकर चलती गईं, तो ये बात जहन नशीन कर लीजिएगा कि होता क्या है। होता वही है जो मेरा अल्लाह चाहता है, और जो मेरा अल्लाह चाहता है ना, उसके वसीले, उसके सबब, उसके असबाब वो खुद से खुद फराहम कर लेता है। जो फिरौन ने चाहा था वो नहीं होगा, वही जो फिरौन के हाकिम अहकमुल हाकमीन ने चाहा था। फिरौन ने चाहा था कि मूसा अलैहिस्सलाम सलामत ना रहे, और मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए उसने बनी इसराइल के सारे बेटों को कत्ल करवा दिया, लेकिन वो नहीं हुआ जो फिरौन ने चाहा, हुआ वो जो फिरौन के रब ने चाहा। याद रखिएगा, आज के बाद बड़े से बड़े दुश्मन से डरना नहीं है, आज के बाद बड़े से बड़े दुश्मन से, कोई हाकिम है, कोई जाबिर है, कोई जालिम है, कोई मालदार है, कोई ताकत वाला है, डरना उससे नहीं है, डरना उसके रब से है। क्योंकि तकलीफ दुख किसी दुनिया के बंदे के हुक्म से नहीं आती है, तो अल्लाह के हुक्म से आती है और उसी के हुक्म से जाती है, हर हाल में उसके ताबे फरमान और उसके फरमा बरदार रही। वो नहीं हुआ जो फिरौन ने चाहा, हुआ वो जो अल्लाह ने चाहा, और अल्लाह ने जो चाहा उसके वसीले और सबब पता है कैसे बनाए? अल्लाह सुबहाना ताला के हुक्म से वो दरिया की लहरें जो हैं वो उस छोटे से लकड़ी के ताबूत को और संदूक को लेकर कहाँ जाके टिका दिया? फिरौन के महल का जो पीछे की जानिब बाग था, उससे एक सीढ़ियां उतरती थी, उस सीढ़ी का जो सबसे आखिरी जीना दरिया के अंदर था, उस जीने के साथ जाके मूसा अलैहिस्सलाम वाला संदूक जो है वो टिक गया। ये तो संदूक टिका, उधर अल्लाह सुबहाना ताला के हुक्म से हजरत आसिया
जो ला औलाद भी थी, जो बांझ भी थी, जिनकी कोई औलाद नहीं थी और जो औलाद को तरसती भी थी। इसी मौके पर जब संदूक उस सीढ़ी के साथ टिक गया, उधर अल्लाह सुबहाना ताला ने हजरत आसिया अलैहि सलाम के दिल में ये ख्याल डाला, वो अपने इतने बड़े महल में से एन उसी वक्त अपने महल के पिछले बाग में निकली और फिर उनके दिल में ये ख्वाहिश आई कि वो दरिया तक उतरें, वो सीढ़ियों से नीचे उतरी और जब वो आखिरी सीढ़ी पर पहुंची, उनकी नजर इस नन्ने मुन्ने प्यारे से बच्चे पर, शीरखार बच्चे पर पड़ी और फिर अल्लाह ने हजरत आसिया के दिल में मोहब्बत भी डाल दी और उन्होंने संदूक को, उस संदूक से बच्चे को निकाल लिया। ये अल्लाह है, मैंने अपने रब को अपने इरादों के टूटने से पहचाना, ये मेरा रब है, होता वही है जो वो चाहता है और जो वो चाहता है उसके वसाइल और असबाब बना देता है, वो अपने वादों को भी पूरा करता है। उसने कहा था कि तेरा और इस बच्चे का दुश्मन उठा लेगा, उठा लिया। और फिर आगे चलने से पहले एक और बात बताऊंगी, अल्लाह सुबहाना ताला ने कंकरेंटली उसी वक्त हजरत आसिया के दिल में डाला, अगर वो जरा सा एक दिन बाद भी निकलती तो बेकार था, वो बच्चा वही भूखा प्यासा तड़सता तड़पता खत्म हो जाता, लेकिन अल्लाह ये नहीं चाहता था, इसलिए ऐन उसी वक्त वो सारा मामला अल्लाह के हुक्म से करवा दिया गया। और फिर एक और बात बताऊं, हजरत आसिया अलैहिस्सलाम को बांझ रखने में कितनी बड़ी खैर और हिकमत थी। बांझ होना, ला औलाद होना एक बहुत बड़ी आजमाइश है, बहुत बड़ी महरूमी है, इसमें कोई शक और शुबे की बात नहीं है। लेकिन अगर हजरत आसिया बांझ ना होती तो क्या हजरत मूसा को उठाती, क्या कलीमुल्लाह को अपनी गोद में लेती, क्या कलीमुल्लाह को बचाने के बाद ईमान लाकर निजात पाने वाली वो पांच कामिल खवातीन की सफ में अव्वल होती। याद रखिएगा, जब रब की तरफ से कोई ना कोई दुख, कोई परेशानी, कोई महरूमी, कोई तकलीफ आती है तो वो रब रहमान है, उसमें मुस्तकबिल की कोई ना कोई खैर और हिकमत जरूर होती है। और ये भी पल्ले से बांध लीजिएगा कि जितनी बड़ी तकलीफ और महरूमी होती है, रहमान रब उतनी बड़ी खैर और रहमत साबिरों के हक में जरूर शामिल हाल करता है। अल्लाह हमें हर हाल में हकीम रब के लिए साबिर, शाकिर, राजी बरजा और तवक्कुल और कनात करने वाला बन के रहने की तौफीक अता फरमा। बहरहाल ये बच्चा ले गई, इंशाल्लाह रुदाद आगे आएगी कि कैसे वो दूध पिलाने वालों की छातियां अल्लाह ने हराम की और माँ और बेटे को अपने वादे के मुताबिक मिला दिया। और ये भी याद रख, ये रुदाद जो है वो ज्यादा डिटेल में इंशाल्लाह आगे सूरह शोरा और कसस में पढ़ेंगे, इसलिए उसकी वजाहत में वहां करूंगी। और ये भी याद रहे कि तूने एक शख्स को कत्ल कर दिया, हमने तुझे इस फंदे से निकाल कर मुख्तलिफ आजमाइशों से गुजारा और तू मदियन के लोगों में कई साल रहा, फिर अब ठीक अपने वक्त पर तू आ गया है मूसा, मैंने तुझे अपने काम का बना लिया। हाँ, अल्लाह जिसको अपने काम का बना लेता है ना, उसको हालात के उतार चढ़ाओ, मद्दो जजर, ऊंच नीच में से गुजारता है, उसको आजमाइशों की भट्टी में पका के कुंदन बनाता है, उसको रगड़ रगड़ के मांझ के हीरे की तरह जरबे लगा के चमकाते हैं। हजरत मूसा अलैहि सलाम को कितने मुश्किल हालात, पहले माँ का दूध पिलाया, कुव्वत और ताकत दी, फिर फिरौन के दरबार में रखा, वहां पे दुनियावी फन, इल्म, हुनर, हकूमत के तरीके सिखाए, यहां पर सीख लिया तो जैसे मक्खन में से बाल निकलता है ना, यहां से निकाल के फिर अल्लाह सुबहाना ताला हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के पास ले गए, वहां जो दुनिया दीन और इस्लाम का इल्म उन्हें फिरौन के दरबार में नहीं मिला था वो वहां पे मिला, और फिर एक निकाह में जौजा और अहले खाना, और फिर वापस पहुंचा दिया। याद रखिएगा, अगर अपने आप को दीन में, तबलीग में, किसी काम का अपने आप को या अल्लाह की पसंद का बनाना चाहते हैं ना, तो फिर सहूलतों वाली जिंदगी और ऐश की जिंदगी में ये काम नहीं होगा। जिंदगी के उतार चढ़ाव, रफ टफ डिफिकल्ट पीरियड्स में से गुजरना पड़ेगा। आज अगर हम अपनी औलादों को बहुत ही आसान और सहल पसंद जिंदगी देने के कायल हो गए कि दे आर बॉर्न विद अ गोल्डन स्पून इन देयर माउथ, और उनके मुंह में से ख्वाहिश निकलती और आरजू निकलती और वो पूरी पहले हो जाती है, तो वो जो इलामा इकबाल ने फरमाया था ना, तेरे सोफे हैं अफरंगी, तेरे काली हैं ईरानी, लहू मुझको रुलाती है जवानों की तनासानी, तो इस तनासानी में रहकर और इस कंफर्ट्स और लग्जरीज में रहकर बड़े बड़े काम नहीं होते। हाई अचीवर्स हमेशा और जिंदगी में कुछ अक्वायर करने वाले वो लोग होते हैं जो जिंदगी की हार्डशिप्स में से गुजरे हुए होते हैं। अगर अपने बच्चों को कुछ बचाना चाहते हैं, कुछ बनाना चाहते हैं, तो उसको जिंदगी की रुदादों में से गुजारें और उनको जिंदगी की धूप छाओं में एक्सपोज होने दें।
वो कहते हैं ना, ये कदम कदम बलाएं सवादे कुए जाना, वो यहीं से लौट जाएं जिन्हें जिंदगी हो प्यारी। अल्लाह हमें अपने काम के लिए चुन ले, अल्लाह हमारी औलादों को अपने काम के लिए चुन ले, अपने काम का बना ले, और अल्लाह हमसे दीन की खिदमत लेने की हम सब अहले खाना को तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह ने कहा मैंने तुझे अपने काम का बना लिया, जा तू और तेरा भाई मेरी निशानियों के साथ, और देखो जब तुम दावत दोगे तो क्या ना करना, मेरी याद में तकसीर ना करना, कसरत से जिक्र इलाही। जाओ तुम दोनों फिरौन के पास, वो सरकश हो गया, उसे नरमी से बात करना। दावत की बात कैसे होगी? भोंडी दावत नहीं होगी, लड़ाई नहीं होगी, बहस नहीं होगी, तकरार नहीं होगा, हुस्ने सलूक, हुस्ने अखलाक, नरमी और ऐसी बात जो दिल में घर कर जाए, शायद है कि वो नसीहत कबूल करें या डर जाए। दोनों ने अर्ज किया पर विदगार हमें शक है कि वो हम पर ज्यादती करेगा या पिल पड़ेगा। जाहिर है डर, नबी बशर थे, डर और खौफ तो आता है। फरमाया डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ, सब कुछ सुन भी रहा हूँ, जो तुम कहोगे वो भी सुनूंगा, जवाब में जो फिरौन बोलेगा वो भी सुनूंगा, मैं देख भी रहा हूँ जो तुम करोगे, हिम्मत मेहनत जुर्रत शुजात वो भी देखूंगा, अजर भी दूंगा, जो फिरौन करेगा उसके खिलाफ उसको देखकर तुम्हारी मदद भी करूंगा। हाँ याद रखिएगा, मुश्किल मरहले में जाते वक्त अल्लाह के वादे को भी याद रखा करें, ये भी याद रखा करें कि वो हकीम समी अलीम और बसीर है। जाओ उसके पास और कहो हम तेरे रब के फरिश्ते हैं, बनी इसराइल को हमारे साथ जाने के लिए छोड़ दे और उनको तकलीफ ना दे, हम तेरे पास रब की निशानी लेकर आए हैं और सलामती है उसके लिए जो राह रास की पैरवी करे, हमको वही से बताया गया कि अजाब है उसके लिए जो झुटलाएगा और मुंह मोड़ेगा। काम बहुत मुश्किल था, मरहला बहुत बहुत डिफिकल्ट और डेंजरस था, लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का रवैया क्या था? अल्लाह के हुक्म की अतात थी, अल्लाह के हुक्म की अतात थी, और फिर अल्लाह के वादे पर तवक्कुल था और सब्र से जम गए थे। याद रखिएगा, अतात करने वाले, तवक्कुल करने वाले और सब्र करने वाले अल्लाह के महबूब होते हैं, और फिर इन महबूबों की अल्लाह मदद करता है। इन्नल्लाह मअस्साबिरीन। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देखिएगा अब अल्लाह की मदद कैसे आई। दुआएं कर रहे हैं, तवक्कुल कर रहे हैं, अब अफसल तरीन जिहाद करने जा रहे हैं। फिरौन ने कहा अच्छा फिर तुम दोनों का रब कौन है मूसा? मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया हमारा रब वो है जिसने हर चीज को उसकी साख बख्शी है, फिर उसको रास्ता बढ़ाया। बड़ा ही बैलेंस सा, मोतदिल सा, जामे सा और दो टोक और क्लियर सा मैसेज है। फिरौन बोला और जो पहले नस्लें गुजर चुकी हैं उनकी क्या हालत है? यानी फिरौन ने पूछा कि तुम जो कह रहे हो कि ये और कोई खुदा नहीं है और सिर्फ एक अल्लाह है, तो ये जो हमारा दीन है इसमें जो मेरे पहले आबाओ अजदाद गुजर चुके हैं, तुम्हारा क्या ख्याल है? वो जहन्नमी है, वो काफिर है। अब देखें कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कितना जचा तुला बैलेंस जवाब देते हैं। ही जस्ट इज ट्राइंग टू से ऑन द राइट साइड ऑफ फिरौन, उसको ऑफेंड भी नहीं करना चाहते और हकीकत और सच गोई भी करना चाहते। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि उसका इल्म तो मेरे रब के पास है, ये नहीं कहा कि तुम्हारे आबाओ अजदाद जहन्नमी है। वैसे भी किसी के जहन्नमी या जन्नती होने के बारे में कोई फतवा तो सादिर कर नहीं सकता, तो बड़ा हकीमाना सा जवाब है। उसका इल्म तो मेरे रब के पास एक नोशे में महफूज है, और साथ ही हिकमत से ना अल्लाह का तारुफ भी करवा लिया। मेरा रब ना चूकता है ना भूलता है, वही है जिसने तुम्हारे लिए जमीन का फर्श बिछाया, उसमें तुम्हारे लिए चलने को रास्ते बनाए और ऊपर से पानी बरसाया, फिर उसके जरिए से मुख्तलिफ किस्म की पैदावार निकाली। खाओ और अपने जानवरों को भी चराओ, यकीनन इसमें बहुत सी निशानियां अक्ल रखने वालों के लिए। इसी जमीन में से तुम्हें पैदा किया और इसी में तुम्हें वापस ले जाया जाएगा और इसी से तुम्हें दोबारा निकाला जाएगा। हमने फिरौन को अपनी सभी निशानियां दिखाई मगर वो झुटलाई गया और ना मानने लगा। कहने लगा ए मूसा, क्या तू हमारे पास इसलिए आया है कि अपने जादू के जोर से हमें हमारे मुल्क से निकाल दे? असल में जो चीज उसको सबसे ज्यादा महबूब थी ना, उसी के बारे में वो इनसिक्योर हो गया। उसका ख्याल था कि शायद ये हमें मुल्क बदर करने, हमें हुकूमत से खारिज करने के लिए आए हैं। इनसिक्योरिटीज अपनी महबूब चीजों के बारे में ही होती है ना। अच्छा हम भी तेरे मुकाबले में वैसा ही जादू लाते हैं, ये मुकालमा इंशाल्लाह कहीं और आएगा तो वहां वजाहत से बात करेंगे। अब जब उसको ये लगा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम शायद जो ओहदा है उसको, उसके इक्तदार को पलटने के लिए आए, क्योंकि ख्वाब भी यही देखा था ना, तो उसने कहा कि अपने कौम, अपने जो दरबारी थे उनसे मशवरा किया और उन सब ने कहा कि अगर ये जादू कर रहा है, क्योंकि लाठी का और अजदहा का वो जादू दिखाया था ना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने दरबार में, तो उन्होंने कहा कि आप अपने बड़े बड़े जादूगर जमा कर लें। अब अल्लाह सुबहाना तआला का हुक्म, आगे क्या हुआ?
हम भी तेरे मुकाबले में वैसे ही जादू लाते हैं, तय कर ले कब और कहां मुकाबला करना है, ना हम इस करारदाद से फिरेंगे ना तू फिरियो, खुले मैदान में सामने आ जाना। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, जश्न का दिन तय हुआ और दिन चढ़े लोग जमा होंगे। फिरौन ने पलट कर अपने सारे हथकंडे जमा किए, मुकाबले में आ गए। यहां पर जरा रुक के देखें, आप जरा रुक के देखें कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कैसे अल्लाह की अताअत की है और कैसे अल्लाह के वादों पर दुआएं करते हुए तवक्कुल की है और कैसे इस्तकामत से सब्र से जम गए हैं, और फिर आप देखेंगे कि मदद कैसे आई। हजरत मूसा ने दरबार में जब वो जादू का मौजा दिखाया, उसके बाद ऑपोजिशन में फिरौन ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ जादूगरों के मुकाबले के लिए उनका जो एक कौमी त्यौहार का दिन था, एक खुले मैदान में कौमी त्यौहार के दिन ये मुकर्रर कर लिया कि हजरत मूसा भी आएंगे, बाकी जादूगर भी आएंगे और सारों का मुकाबला होगा। एंड फ्रॉम देन ऑनवर्ड्स सारे सिपाही, सारे दावत देने वाले, सारे वसाइल, सारे असबाब फिरौन के इस्तेमाल हुए। उस जश्न के दिन लोगों को इकट्ठा करना, अनाउंसमेंट करना, नोटिफिकेशन देना, दावत देना, इकट्ठा करना, जादूगरों को इकट्ठा करना, इतना बड़ा इवेंट दावत का जो हजरत मूसा का क्रिएट कर दिया, उसमें सारे वसाइल रिसोर्सेज और असबाब जो हैं वो फिरौन के इस्तेमाल हुए। और फिर पैगाम किसका पहुंच गया? पैगाम रहमान का पहुंच गया। पैगाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इतने लोगों के सामने जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने उस असा का मौजा दिखाया, तो उस ओकेजन पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ भी नहीं करना पड़ा था, कोई भी नहीं मेहनत करनी पड़ी थी, सारे रिसोर्सेज और असबाब जो है वो फिरौन के इस्तेमाल किए। ये मेरा रब है, अपनी दीन की दावत और अपनी दीन के अशात में जब वो किसी को चुनता है तो वो ऐसे मुआविन बन जाता है, मुखलिसों की वो ऐसे हिफाजत करता है, और फिर अल्लाह सुबहाना ताला सबर करने वालों की ऐसे मदद करता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अगर अकेले लगे रहते ना और पाँव पाँव चलते, और उस जमाने के जो जो दावत के तरीके और जो मींस ऑफ कम्युनिकेशन थे, घर घर पर दस्तक देते, तो शायद सारी जिंदगी भी लगे रहते तो इतने लोगों तक दावत ना पहुंचा सकते जो अल्लाह सुबहाना ताला ने एक दिन में शैतान के फिरौन के असबाब और वसाइल से पहुंचा दिए। ये है अल्लाह। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया ना, हदीस में आता है कि तीन लोग जिनकी मदद का जिम्मा अल्लाह ने लिया है, उनमें से एक कौन है? मुजाहिद फी सबीलिल्लाह। यकीन आ गया, अल्लाह हमें जान माल कलम और जबान से जिहाद की तौफीक अता फरमाए। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐन मौके पर गिरोह मुकाबिल को मुखातिब करके कहा, शामत के मारो, झूठी तोमतें ना घड़ो, बांधो और अल्लाह पर, वरना वो एक सख्त अजाब से तुम्हारा सत्यानाश कर देगा, झूठ जिसने भी घड़ा ना वो नामुराद हुआ। गोया आप ये देख लीजिए कि ऐन उस मैदान मुकाबला में जब उसके ओपोनेंट हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ओपोनेंट जादूगर थे, दावत उनको भी दे रहे हैं और बड़ी हिकमत से दे रहे हैं, तो दावत कहाँ देनी है? हर जगह, हर वक्त, अपनों को, परायों को, दोस्तों को, दुश्मनों को, हर जगह देनी। ये सुनकर उनके दरमियान इख्तलाफ राय हो गया, यानी जो जादूगर थे उनके दरमियान एक डिसीजन होने लगा। वो चुपके चुपके बाहम मशवरा करने लगे। आखिरकार कुछ लोगों ने, जादूगरों ने कहा, ये तो महज जादूगर है, उनका मकसद तो ये कि अपने जादू के जोर से तुम्हारी जमीन से बेदखल कर दें और तुम्हारे मिसाली तरीका जिंदगी का खात्मा कर दें। अपनी तदबीरें आज इकट्ठी कर लो, एका करके मैदान में आ जाओ, बस ये समझ लो कि आज जो गालिब रहेगा ना वही जीत जाएगा। जादूगर बोले, मूसा तुम फेंकते हो या हम फेंके? मूसा ने कहा, नहीं तुम ही फेंको। यकायक उनकी रस्सियां, उनकी लाठियां, उनके जादू के जोर से मूसा अलैहिस्सलाम को दौड़ती हुई महसूस हुई। मूसा अपने दिल में डर गया। डरना तो एक फितरी बशरी तक आजा है ना। अल्लाह ने क्या कहा? मत डर, तू ही गालिब होने वाला है, फेंक दे जो तेरे हाथ में, अभी उनके बनावटी चीजों को निकल जाता है। ये जो कुछ बनाकर लाए हैं ना, ये तो जादूगर का फरेब है और जादूगर तो कभी कामयाब नहीं हो सकते, खाब किसी शान से आए। अब यहाँ पे फिर जरा रुक के जायजा ले लीजिए। एक मैदान है जहां पे इतने जादूगरों ने इतने सांप, और अल्लाह सुबहाना ताला हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो उन सांपों को देख के डर रहे हैं, वो बहुत नेचुरल सी इंस्टिंक्ट है, लेकिन सांपों को देख के जो डर रहे हैं, अल्लाह सुबहाना ताला क्या कह रहे हैं, अब अपनी असा को फेंको? इस वक्त क्या ये मसले का हल लग रहा है और क्या ये आसान लग रहा है? दिल तो यही करेगा ना कि इतने सांप है, मैं यहां से भागूं और अपनी जान तो बचाऊं, लेकिन अब पता नहीं ये लाठी इस वक्त असाब बनेगी। बस अल्लाह का हुक्म है, जो जब जहां जैसा अल्लाह का हुक्म आ जाए
उसको मेरे मसले का हल बताया जाए, वो मुझे मुश्किल लगे, आसान लगे, पॉसिबल लगे, इम्पॉसिबल लगे, प्रैक्टिकल और रैशनल लगे, या नाउजुबिल्ला इरैशनल लगे, अपनी अकल की कमी की वजह से जब कोई उस पर अमल करता है तो ना नाकाम होता है, ना ना मुराद होता है, अल्लाह से अजर भी लेते हैं और रहमतें और बरकतें भी समेटते हैं, और इन्नल्लाह माज सामरीन की बेहतरीन मदद भी पाता है। फेंक दे जो तेरे हाथ में, वो फेंका तो वो क्या बन गया, वो अजदहा बन गया और सारे सांपों को निगल गया। आखिर को यही हुआ कि सारे जादूगर सजदे में गिरा दिए गए और पुकार उठे, मान लिया हमने हारून और मूसा के रब को। ये जादूगर पता है क्यों माने थे? बाकी सारे लोग तो इसलिए नहीं माने थे कि उनको जादू की हकीकत का नहीं पता था, ये तो एक्चुअली मैजिशियंस और जादूगर थे ना, इनको तो पता था कि जादू क्या है, तो उनको समझ में आ गया था कि ये जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कर रहे हैं ना, ये कोई तिलस्माती करतब, ये कोई जादू का मामला नहीं है, ये हकीकी मौजज़ा है, इसलिए वो ईमान ले आए। फिरौन ने कहा तुम ईमान ले आए कबल इसके कि मैं इजाजत दूं? यही इसका तकब्बुर और फिरौनियत और खुदाई का दावा था। ये कहता था इस रूए जमीन में जो होगा ना वो मेरी मर्जी से होगा। मालूम हो गया ये तुम्हारा गुरु है, ले कितना बड़ा सियासतदान है, पहले खुद ही उनको इकट्ठा किया था और अब क्या कह रहा है, पांसा पलट के और कहते कि तुम्हारा गुरु है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जिसने तुम्हें जादूगरी सिखाई है। अच्छा बस अब मैं तुम्हारे हाथ पांव मुखालिफ सिमतों से कटवाता हूँ और खजूर के तनों पर तुम्हें सूली देता हूँ, फिर तुम्हें पता चल जाएगा कि हम दोनों में से किसका अजाब ज्यादा सख्त और देर पाए, यानी तुम्हें ज्यादा सख्त कौन दे सकता है। जादूगरों ने जवाब दिया, अरे क्या जवाब देना था जादूगरों ने, इनकी तो दिल की दुनिया बदल गई थी ना, ये तो अल्लाह के मौजज़े के जरिए अल्लाह अल्लाह की ज़ात सिफात इख्तियारात और अल्लाह के नबी को पहचान कर ईमान लाए, दिल की नगरी बदल चुकी थी, अब इनके खौफ और इनके गमों के पैमाने बदल चुके थे, अब इनके दिलों में दुनिया के हाकमों और दुनिया के जाबरों और फिरौनों का डर नहीं, अहकमुल हाकमीन का खौफ और तकवा बैठ गया था, अब इनके दिलों में दुनिया की तकलीफें और मुश्किलें और यहाँ की आजमाइशें जो हैं वो परेशान नहीं करती थी, अब इनके दिलों में फिक्र आखरत और जहन्नुम से निजात का गम जो है वो सबसे बड़ा गम हो गया, तब तो नगरी बदल गई दिल की। जादूगरों ने जवाब दिया, कसम है उस जात की जिसने हमें पैदा किया, ये हरगिज़ नहीं हो सकता कि हम रोशन निशानियां देखने के बाद सदाकत पर अब तुझे तरजीह दें, तू जो कुछ करना चाहता है तू कर ले, तू ज्यादा से ज्यादा बस इस दुनिया की जिंदगी का फैसला कर सकता है ना, हम तो अपने रब पर ईमान ले आए। यानी उनको ये हकीकत समझ में आ गई थी कि ये दुनिया का अजाब आरजी है और जहन्नुम का अजाब अबदी है। ये हकीकत जिसको समझ आ जाए उसके रवैये और अंदाज और तरजीहात बदल जाती हैं। हम अपने रब पर ईमान लाए हैं ताकि वो हमारी खताएं माफ कर दे और इस जादूगरी से जिस पर तूने हमें मजबूर किया था दरगुजर कर दे। अल्लाह ही अच्छा है और बाकी रहने वाला है। हकीकत यह है कि जो मुजरिम बन के अपने रब के हजूर हाजिर होगा उसके लिए जहन्नुम में जिसमें ना वो जिएगा ना वो मरेगा, और जो इसके हजूर मोमिन की हैसियत से हाजिर हुआ जिसने नेक अमल भी किए हों, ऐसे सब लोगों के लिए बुलंद दर्जे हैं, सदा बहार बाग हैं जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी, उनके नीचे वो हमेशा रहेंगे। ये जजा है उस शख्स की जो पाकिजगी इख्तियार करे। हमने मूसा अलैहिस्सलाम को ये वही की कि अब रातों रात अपने बंदों को लेकर चल पड़, रातों रात लेकर चल पड़ और उनके लिए समुंदर से सूखी हुई सड़क बना ले, तुझे किसी के ताकुब का खौफ नहीं होगा और समुंदर के बीच गुजरते हुए डर लगे। अच्छा जनाब ये रुदाद आगे वजाहत से हम सूरह शोरा में पढ़ेंगे कि कैसे रातों रात माइग्रेशन का हुक्म आया और कितने नज्म व ज़ब्त और डिसिप्लिन और टोटल सीक्रेसी से माइग्रेशन हुई इन्होंने की बनी इसराइल ने, और फिर अल्लाह की मदद कैसे आई। इन अल्लाह मा साबरीन के वो दरिया फट गया था और दो पहाड़ों के टुकड़े दाएं बाएं बन गया था। पीछे से फिरौन अपने लश्कर लेकर पहुंचा और समुंदर उन पर छा गया जैसे कि छा जाने का हक था। फिरौन ने अपनी कौम को गुमराह ही किया था, कोई सही रहनुमाई तो नहीं की थी। ए बनी इसराइल हमने तुमको तुम्हारे दुश्मन से निजात दी और तूर की दाई जानिब तुम्हारे हाजिरी के लिए वक्त मुकर्रर किया और तुम पर मन सलवा उतारा, खाओ हमारा दिया व पाक रिज़्क और उसे खाकर सरकशी न करो वरना तुम पर मेरा गजब टूट पड़ेगा, और जिन पर मेरा गजब टूटा ना फिर वो गिर कर ही रहा, अलबत्ता जो तौबा कर ले और ईमान ले आए और नेक अमल करे फिर सीधा चलता रहे उसके लिए मैं बहुत दरगुजर करने वाला हूँ। ये जो किस्सा है इंशाल्लाह ये कहीं और हम वजाहत से इसकी बात करेंगे। और क्या चीज तुम्हें अपनी कौम से पहले ले आई मूसा,
अल्लाह सुबहाना ताला अब यहाँ पर सवाल कर रहे हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, कब? जब उनको उस समुंदर से निकाल के सहरा में आबाद कर दिया गया था और कौम अब गुलामी से आज़ाद हो गई थी। अब जब कौम आज़ाद हुई है तो आज़ाद कौम को अब शरीयत दी जाएगी, क्योंकि शरीयत पर अमल तो आज़ादी के साथ ही हो सकता है ना। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को शबाना रोज़ 40 दिन की मुलाकात के लिए बुलाया गया, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, जो वक्त अल्लाह ने मुकर्रर किया था ना अपनी मुलाकात का, उससे पहले पहुंचे। और क्या चीज तुम्हें अपनी कौम से पहले ले आई है मूसा? उसने अर्ज किया, वो मेरे पीछे आ रही है, मैं जल्दी करके तेरे हजूर आ गया हूं ऐ मेरे रब, ताकि तू मुझसे खुश हो जाए। वाह, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की अगली सुन्नत देखिए, अल्लाह की मुलाकात में जल्दी चले जाना, वक्त से पहले पहुंच जाना, अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की मुलाकात के लिए हाजिरी के वक्त से पहले पहुंच जाना, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। क्या हमारा नमाज के साथ ऐसा ताल्लुक है? आपको पता है अल्लाह के अर्श के साए में जो 7 खुश नसीब हैं उनमें से एक कौन होगा जिसका दिल मस्जिद से जुड़ा है? वो नमाज का मुंतजर है, वो नमाज के साथ लगा है उसका दिल, और वो नमाज से पहले, और हदीस का वादा भी तो है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो नमाज से पहले मस्जिद में पहुंच जाता है वो गोया नमाज ही की हालत में होता है, और जो नमाज पढ़ने के बाद अपनी ही जगह पर बैठा रहता है और दुआ और जिक्र करता रहता है, एक फरिश्ता उसके लिए बख्शिश और रहमत की दुआएं करता है, और वो भी गोया नमाज ही की हालत में होता है। फरमाया, अच्छा तो सुनो, हमने तुम्हारे पीछे तुम्हारी कौम को आजमाइश में डाल दी है, और सामरी ने उन्हें गुमराह कर दिया। सामरी कौन था? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का ओपोनेंट था, मुखालिफ था। नबियों के मुखालिफ हमेशा रहे हैं और बड़े बड़े मुखालिफीन भी रहे हैं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना में 2 बड़े ओपोनेंट्स का तस्करा मिलता है, अब्दुल्ला बिन अबई जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सियासी या पॉलिटिकल हरीफ था, और अबू आमिर राहिब जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीनी या रिलीजियस ओपोनेंट था। लेकिन सामरी जो है ना, वो हजरत मूसा का दीनी और सियासी दोनों हरीफ इकट्ठा था। ये जादूगर भी था और ये सुनार भी था और गोल्डस्मिथ था, तो ये भी साथ ही था। तो उसका आगे तस्करा आता है, सामरी ने उन्हें गुमराह कर दिया। मूसा सख्त गुस्से और रंज की हालत में अपनी कौम की तरफ पलटा। जब कौम शिर्क करे, अल्लाह की नाफरमानी करे, तो सरबराहों को, रहनुमाओं को, दीनी सरबराहों को भी गुस्से और रंज की हालत में आना है। जाकर उन्होंने अपनी कौम से कहा, ए मेरी कौम के लोगों, क्या तुम्हारे रब ने तुमसे अच्छे वादे नहीं किए थे? क्या तुम्हें दिन लग गए हैं, या तुम अपने रब के गजब ही को अपने ऊपर लाना चाहते हो कि तुमने मुझसे वादा खिलाफी कर ली है? उन्होंने जवाब दिया, हमने आपसे वादा खिलाफी कुछ अपने इख्तियार में नहीं की है। मामला ये हुआ कि लोगों के जेवरात के बोझ से हम लद गए थे और हमने उन्हें फेंक दिया। फिर इसी तरह सामरी ने कुछ डाला और उनके लिए एक बछड़े की मूरत बनाकर लाया जिसमें से बैल की आवाज निकलती थी। लोग पुकार उठे, यही तुम्हारा खुदा है और मूसा का खुदा है, मूसा इसे भूल गया था। क्या वो देखते नहीं थे कि ना वो उनकी बात का जवाब देता है और ना ही उनके नफा और नुकसान का कुछ इख्तियार रखता है? असल में सामरी ने क्या किया, वो जो गाय का वो बछड़ा था ना, वो इनके दिलों में बैठा हुआ था। उश्रिबू फी कुलूबिहिमुल इजला, आया सूरह बकरा में, मोहब्बत तो बची हुई थी। अब ये सोने का चक्कर क्या था, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने रातों रात हिजरत का हुक्म दिया था तो इन्होंने हिजरत तो कर ली थी, लेकिन औरतों की साइकी ना हर दौर में एक जैसी होती है। वो ख्वातीन बनी इसराइल की जो घर बार जायदादें सारा कुछ, बस्ती कौम वतन सारा कुछ छोड़ के निकली थी ना, वो अपने सीनों से अपने जेवर और अपने सोने लेकर चल, इसको नहीं वो छोड़ के आई, अपने जेवरात और अपने सोने ले आई। अब जब सहरा में आई और इतना सोना साथ अपने सारे जेवरात ले आई, अब यहाँ पर ना कोई नकदी, ना कोई कैश, ना कोई सोना चांदी, ना खरीदो फरोख्त, ना माल तिजारत, ये सोने क्या काम था, बेकार था, और वैसे भी सज बन के किसको दिखाएंगी। हाँ, वो कहते ना, जंगल में मोर नाचा किसने देखा। अब ये सोना और जेवरात सारा बेकार हो गया, तो सारों ने आहिस्ता आहिस्ता क्या किया, वो सोना जो है ना उसको ढेर पे फेंक दिया। अब जब सोने का एक ढेर बन गया तो सामरी जो बाई ट्रेड क्या था, सुनार और गोल्डस्मिथ था, उसने सारा सोना इकट्ठा किया, उसको पिघलाया, और वो जो एक मूर्ति उसने बछड़े की,
अब दो टेम्पटिंग चीजें होंगी ना, एक तो मूर्ति बछड़े की बनी, ऊपर से महबूब सोने की बनी, ऊपर से उसने क्या किया, एक मुज़ाना सी आवाज के लिए, वो जैसे बच्चों के टॉयज होते हैं ना कि उसके अंदर एक सीटी होती है, उसको दबाओ तो आवाज निकलती है, इसके अंदर भी उसने कुछ मुंह की हालत, बड़ा फनकार था, बड़ा माहिर था अपने फन में, उसने उस बछड़े का मुंह कुछ ऐसे बनाया कि उसमें से जब आवाज निकलती थी ना तो एक आवाज गाय की आवाज आती थी। अब एक अजीब सी मुज़ाना सोने का बछड़ा आवाज निकालने वाला, इन्होंने इसको अपना खुदा बना के पूजना शुरू कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने, हारून मूसा अलैहिस्सलाम के आने से पहले इन्हें कह चुका था कि लोगों तुम इसकी वजह से फितने में पड़ गए हो, तुम्हारा रब रहमान है, तुम मेरी पैरवी करो और तुम बात मानो, मगर उन्होंने कह दिया हम तो इसी की परस्तिश करते रहेंगे जब तक मूसा वापस ना आ जाए। मूसा अलैहिस्सलाम कौम को डांटने के बाद हारून की तरफ पलटा। जब कौम ने शिर्क किया था और कौम ने फितना किया था तो सबसे पहले अकाउंटेबिलिटी किसकी हुई थी? सबसे पहले मुआखजा, मुहासबा, अकाउंटेबिलिटी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने भाई की और अपने अहले खाना की करते। आज के हुक्मरानों के लिए बहुत बड़ा पैगाम है, जब कोई फितना फसाद हो तो सबसे पहले मुहासबा अपने अहले खाना और अपनी जात का होगा। आज हमारे हुक्मरान और हमारे सियासतदान अपनों को छोड़ देते हैं, अपने अहले खाना को भी छोड़ देते हैं, बेटे तजोरियां भरते हैं तो भरते रहते हैं, बेटी हराम खा रही है तो हुकूमत के चिराग जला रही है, कोई परवाह नहीं, कोई फिक्र नहीं, बल्कि अपने बेटों और बेटियों को क्या, अपने रिश्तेदारों को भी जो है वो इस सारी की सारी दौलत नगरी बचाने में इस्तेमाल करते हैं। बहरहाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कौम को डांटने के बाद हारून की तरफ पलटे, बोले हारून जब तुमने देखा था कि ये गुमराह हो रहे हैं तो किस चीज ने तुम्हारा हाथ पकड़ा कि मेरे तरीके पर अमल ना करो? जब कौम शिर्क करने लगे, नाफरमानी करने लगे तो उनको सुन्नतों की तरफ पलटाना है। क्या तुमने मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी की थी? हारून अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ऐ मेरी माँ के बेटे, मेरी दाढ़ी ना पकड़, मेरे सर के बाल ना खींच। अब आपको पता चल रहा है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने अहले खाना और अपने भाई की अकाउंटेबिलिटी और ऑडिट कितना सख्त किया था और कितनी तलखी से किया था। मुझे इस बात का डर था कि तू आकर कहेगा कि तुमने बनी इसराइल में फूट डाल दी और मेरी बात का पास ना किया। मूसा अलैहिस्सलाम ने भाई को पूछा, कौम को पूछा, अब सामरी की तरफ मुतवज्जे। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सामरी तेरा क्या मामला है, मतलब तूने ये सारा बछड़ा क्यों बनाया था? उसने जवाब दिया, ये वैसे ही बड़ा होशियार और चरब जबान है। उसने जवाब दिया, मैंने तो वो चीज़ देखी थी जो इन लोगों को नज़र ही नहीं आई थी। मैंने रसूल यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का उनके नक्शे कदम से एक मुट्ठी उठा ली और बस उसको डाला। मेरे नफ्स ने तो मुझे कुछ ऐसा ही समझाया। सामरी अब बड़ा चरब जबान और हिपोक्रेट और मुनाफिक और चलाक है। अब उसने अपनी रुख पलट लिया और वो लगा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की खुशामद करने, चापलूसी करने, और वो जिसे कहते हैं ना एक साइकोलॉजिकली ब्राइब करने और साइकोलॉजिकली रिश्वत देने का, कि उनकी तारीफ करे कि ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो आपके नक्शे पाकी करामात हैं। हाँ, नक्शे पाकी करामात या कबर की मिट्टी की करामात, ये कोई तसव्वुर शरीयत में मौजूद नहीं है, ये शिर्क है। इंशाल्लाह अकायद में बात होती रहेगी। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा तू जा, अब जिंदगी भर तुझे यही पुकारते रहना है, मुझे ना छूना। आपको पता है कि फिर हमें इसको ना अल्लाह के हुक्म से कोड का मर्ज हो गया था, स्किन की कोई मर्ज आई थी और ये सबको यही कहता था कि मुझे ना छूना, और वो दूर इसको निकाल दिया गया था बस्ती से। शिर्क करने वालों का यही अंजाम अल्लाह के यहाँ मौजूद है। और फिर तेरे बाजपुर्स का एक वक्त मुकर्रर है जो तुझसे हरगिज़ नहीं टलेगा, और देख अपने इस खुदा को, खुदा क्या था, वो बछड़ा, उस खुदा को जिस पर तू रीझा हुआ है, अब हम इसे जला डालेंगे, रेजा रेजा कर देंगे, दरिया में बहा देंगे। लोगो, तुम्हारा खुदा तो बस एक अल्लाह है जिसके सिवा कोई और खुदा नहीं, हर चीज पर उसका इल्म हावी है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्वेश्चनिंग और क्रॉस क्वेश्चनिंग और अकाउंटेबिलिटी सामरी से भी की, हज़रत हारून से भी की, कौम को भी शिर्क पर डांटा झिड़का, और वो जो शिर्क का वो बछड़ा बनाया गया था उसको जलाया गया। और फिर अल्लाह कह रहे हैं ना, लनुहर्रिकन्नहु सुम्मा लनंसिफ
फन्ना हो, इसको जला कर रेजा रेजा करके उड़ा दिया गया था, बहा दिया गया था। ये शिर्क को माशे से निकालने का तरीका अंबिया अलैहिस्सलाम के, कि शिर्क का एक रेजा भी अगर छोड़ दिया गया तो वो फिर बीज बन के एक बहुत बड़ा दरख्त बन जाता है। तो लिहाजा शिर्क की इरेडिकेशन माशरे में से इतनी कंप्लीट इरेडिकेशन जो है फाइनेस्ट एक्सटेंट तक जरूरी है। अल्लाह हमें शिर्क को समझने समझाने और बचने बचाने की तौफीक अता फरमाए। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस तरह हम पिछले गुजरे हुए हालात की खबरें तुम्हें सुनाते हैं और हम खास अपने हाथ से तुम्हें एक जिक्र नसीहत अता की है, जो कोई इससे मुंह मोड़ेगा वो कयामत के रोज सख्त बारे गुनाह उठाएगा और ऐसे सब लोग हमेशा उसके बबाल में गिरफ्तार रहेंगे। अल्लाह हमें इनमें ना बनाना और कयामत के दिन उनके लिए इस जुर्म की जिम्मेदारी का बोझ बड़ा तकलीफ दे बोझ होगा। उस दिन जबकि सूर फूका जाएगा, हम मुजरिमों को, किसके मुजरिम है, मुजरिम है, इस हाल में लाएंगे कि उनकी आंखें दहशत के मारे पथराई हुई होंगी। हमें पता चलता है ना कि कयामत के दिन मैदाने हशर में जहन्नम को मैदाने हशर के करीब लाया जाएगा। 70,000 बागें होंगी और 70,000 फरिश्ते एक एक बाग को थामे होंगे और उसको खींच के मैदाने हशर के करीब लाया जाएगा और वो नाम पुकार रही होगी। हाँ, वो नाम पुकार रही होगी अल्लाह के मुजरिमों के। और हदीस में आता है कि जो अल्लाह के नाफरमान मुशरिक जहन्नमी है ना, वो आंख भर के उसको देख नहीं सकेंगे, वो कनखियों से देखेंगे, इतना खौफ और इतनी हैबत होगी। और फिर वो आपस में चुपके चुपके कहेंगे, दुनिया में तो तुम मुश्किल से 10 ही दिन गुजरे हो, हमें खूब मालूम है वो क्या बातें कर रहे होंगे। और हम ये भी जानते हैं कि उस वक्त उनमें से जो ज्यादा से ज्यादा मोहतात अंदाजा लगाने वाला है वो कहेगा, नहीं, तुम्हारी जिंदगी तो बस एक दिन की थी। अल्लाह अकबर। मेरी बहनों, मेरी बेटियों, वो मैदाने हशर में ये दुनिया की जिंदगी जिसे मैं और आप कुल समझते हैं, मैं और आप जिसको कुल समझते हैं, अपने सारे तन मन धन औकात सारे इस पर लुटाते हैं, सारी मोहब्बतें सारी गमों इसी से करते हैं, यही की नेमतों की फिक्र है, यही की महरूमियों की फिक्र है, यही की बीमारियों की परेशानियां है, यही के हालात की इसलाह की तड़प है, नहीं फिक्र तो उस अबदी की नहीं फिक्र। वो ये दुनिया दारुल अमल है, यहां पर हिसाब नहीं है, वो दारुल हिसाब है, वहां पर अमल नहीं है। ये आरजी है वो अबदी है, ये अदना है वो आला है, ये हकीर है वो बरतर है, और सबसे बढ़ के ये आरजी है, ये फानी है, वो हमेशा रहने वाली है। अल्लाह हमें उसकी फिक्र अता फरमा दे। ये लोग तुमसे पूछते हैं कि आखिर उस दिन पहाड़ कहाँ चले जाएंगे, कहो मेरा रब उन सब को धूल बना के उड़ा देगा और जमीन को ऐसा हमवार चटियल मैदान बना देगा कि इसमें तुम कोई बल और सिलवट नहीं देखोगे। उस रोज सब लोग मनादी की पुकार पर सीधे चले आएंगे। आज तो मौज़िन ऐलान करते हैं ना, हय्या अलस्सलाह हय्या अलल फलाह, सुस्तियां काइलियां कमियां कुताइयां पता नहीं क्या क्या कुछ, उस दिन सब सीधे चले आएंगे, कोई जरा अकड़ नहीं दिखा सकेगा, आवाज़े रहमान के आगे दब जाएंगी, एक सरसराहट के सिवा तुम कुछ नहीं सुनोगे। उस रोज सिफारिश कारगर नहीं होगी इल्ला ये कि किसी को रहमान की इजाजत हो और उसकी बात सुनना पसंद करे। वो लोगों का अगला पिछला सब हाल जानता है और दूसरों को इसका पूरा इल्म नहीं। लोग उसके आगे किसके आगे, आनतिल वजूह, किसके आगे सर झुक जाएंगे, लिल हय्यिल कय्यूम, हय्यु कय्यूम रब के आगे सर झुक जाएंगे। सूरह तौहा की आयत नंबर 111 दोहरा लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इसमें आजम को 3 आयात में तलाश करो। सूरह बकरा की आयतल कुर्सी, जो तमाम कुरान की आयत की सरदार है, सूरह बकरा की आयतल कुर्सी, सूरह इमरान की आयत नंबर 2 और सूरह तौहा की आयत नंबर 111। और जब इन तीनों आयत में कॉमन वर्ड देखा जाता है तो वह हय्यिल कय्यूम है, यही इसमें आजम है। आपने 3 आयत का हवाला देकर फरमाया, इसमें आजम को इन 3 आयत में तलाश करो। और फिर आपने फरमाया, जो इसको पुकार के दुआ करेगा उसकी दुआ रद्द नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका भी इसीलिए ये है कि जब
आप परेशान होते थे तो इस्तिराब और टेंशन और एंग्जाइटी के वक्त की दुआ क्या है? या हय्यू या कयूम बी रहमति का नस्तगीस। मैं नस्तगीस कहती हूँ, अलिफ नहीं लगाती, अलिफ मैं है और नून से मुराद हम है। अपनी दुआओं में जमा का सीगा इस्तेमाल करके सबको अपनी दुआओं में शामिल रखा करें। मेरा रब दुआएं सुनता ज़रूर है, हाँ उसके सुनने में कभी ताखीर कभी जल्दी, और ताखीर में भी जल्दी हिकमत और जल्दी में भी हिकमत, और सुनता मुख्तलिफ अंदाज में इंशाल्लाह बात होगी। नामुराद होगा जो उस वक्त किसी जुल्म का बारे गुनाह उठाए, और किसी जुल्म या हक तलफी का खतरा नहीं होगा उस शख्स का जो नेक अमल करेगा और उसके साथ वो मोमिन भी होगा। इसी तरह हमने इसे कुरान अरबी बना के नाजिल किया है और इसमें तरह तरह की तंबीहात हैं। शायद ही लोग कजरवी से बचें या उनमें कुछ कोश के असरात इसकी बदौलत पैदा हों। पस बाला और बरतर है अल्लाह बादशाह हकीकी। और देखो कुरान पढ़ने में क्या ना किया करो, वला तजअल बिल कुरआनी, कुरान पढ़ने में जल्दी ना किया करो। अल आजिला तो मीनश शैतान, जल्दबाजियां सारी की सारी शैतान का काम है। अल्लाह सुबहाना ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान में एक दफा नहीं, एक से ज्यादा दफा कुरान को जल्दी जल्दी और तेजी से पढ़ने में मना कर दिया। हालांकि आप अहले जबान थे, आप हाफिज़े कुरान थे, आप तेजी से पढ़ते थे तो सदाकत और अमानत की नीयत से पढ़ते थे कि लोगों तक महफूज शक्ल में पहुंचाएं। फिर भी बेहतरीन अंदाज में हाफिज कुरान बेहतरीन नियत से पढ़ते हैं और हबीबे खुदा पढ़ते हैं तो फिर भी रोका जाता है। एक असूल याद रखिएगा, कुरान को जल्दी पढ़ना तरीका नहीं है। रत्तिलिल कुरान तरतीला, हुक्मे खुदाबंदी है, जिसका कलाम है वो कहता है इसको रुक रुक के ठहर ठहर के पढ़ा करो। और जिस पर नाजिल हुआ उनका अंदाज, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप कुरान की तलावत करते थे तो हर लफ्ज का हक देते थे, आहिस्ता आहिस्ता रुक के शद गुन्ना हर चीज का हक दे के। आप नमाज में पढ़ते हैं, कुरान के दौरान पढ़ते हैं, जन्नत का तस्करा आता था, जन्नत की दुआएं करते थे, जहन्नुम का तस्करा आता था, जहन्नुम से निजात की दुआएं करते थे, बख्शिश की बात आती थी तो बख्शिश मांगते थे। ये जो रूटीन में हम अपने सेशंस में कर रहे होते हैं, तो कुरान को रुक रुक के ठहर ठहर के सोच सोच के समझ समझ के पढ़ना है। और वैसे भी जल्दबाजी अगर इस चीज में जायज नहीं और पसंदीदा नहीं तो जिंदगी के किसी शोबे में, कारोबार में, अजवाजी जिंदगी में, दीन में, दुनिया में, किसी चीज में नहीं, मोमिन की जिंदगी में ठहराओ है, जमाओ है। और दोहराएं, आपने तो बाजमात नमाज को पकड़ने के लिए जल्दी दौड़ने से भी मना फरमाया था। अल्लाह हमें अपनी जिंदगियों में तहम्मुल, वकार और सुकून और ठहराओ अता फरमाए। अल्लाह ने फरमाया कि एक तो कुरान को रुक रुक कर पढ़ा करो और फिर दुआ करो, कुर्रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाह अपने हबीब को ये दुआ करने का तरीका सिखा रहे हैं। तो सबसे बड़ी बात तो ये कि फिर दुआओं में से बेहतरीन दुआ क्या है? हसूले इल्म। कोशिशों में से बेहतरीन कोशिश क्या है? हसूले इल्म। कुरान और हदीस के इल्म की हसूल की दुआ करना, मेहनत करना, सही करना, एफर्ट करना और उसके लिए अपने औकात लगाना, ये सबसे पहली तरजीह है जो अल्लाह अपने हबीब को सिखा रहे हैं। और जो अल्लाह अपने हबीब को सिखा रहे हैं उससे कोई बेहतर चीज़ हो नहीं सकती। अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि आप इल्म के बढ़ोती की दुआ करें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी, आऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, कि मैं पना मांगता हूँ कि मैं जाहिलों में से ना हो जाऊँ। और इस दुआ के बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नहीं बहुत सी मसनून दुआएं इल्म के इजाफे के लिए कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ, वो जो आब जमज़म पीते वक्त है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफियन रिज़्कन तोय्यिबन व अमलन मुतकब्बला, ऐसा इल्म दे जो मुझे नफ़ा दे दुनिया और आखरत का, और इस इल्म से मुझे रिज़्क हलाल दे, और इस इल्म के बाद मुझे ऐसा अमल दे जो तू कबूल भी कर ले। दूसरी दुआ अल्लाहुम्मा फक्किहना फिद्दीन। एक और दुआ अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी, अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यन्फ़ाउनी व ज़िदनी इल्मा, जो जो मुझे इल्म दिया ना अब मुझे उसमें दुनिया और आखिरत का फ़ायदा दे, और अल्लाह आगे से मुझे इल्म ही वो दे जो नफ़ा देने वाला है।
अगर आप देखें मेरी उम्र के लोग भी और अब की उम्र के लोग भी हर दौर में अपने अपने इल्म और फन होते हैं, लेकिन वो फूल बनाने का इल्म, वो ग्लास फ्लावर्स बना रहे हैं, कागज़ के फूल बना रहे हैं, मैक्रमे की नॉट सीख रहे हैं, कितने कितने इल्म और फन सीखे जिसका दुनिया और आखिरत में कोई फ़ायदा नहीं, बेसूद। तो ये दुआ कि अल्लाह इल्म ही वो देना जो मेरी दुनिया और आखिरत का भला करे। आउज़ु बिल्लाह, अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका मिन इल्मिन ला यन्फाउ, मिन नफ्सिन ला तशबाउ, मिन कल्बिन ला यक्षाउ, मिन दावतिन ला युस्तजाबु लहु। ये सारी दुआएं हैं जो इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सुन्नत से राइज की। हमने इससे पहले आदम अलैहिस्सलाम को एक हुक्म दिया मगर वो भूल गया और हमने उसमें अजम ना पाया। याद करो, जबकि हमने फरिश्तों से कहा था आदम को सजदा करो तो सब ने सजदा किया मगर एक इब्लीस था कि इनकार कर बैठा। इस पर हमने आदम से कहा, देखो ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है, ऐसा ना हो कि कहीं तुम्हें ये जन्नत से ही निकलवा दे और तुम मुसीबत में पड़ जाओ। यहाँ तो तुम्हें ये आसाइशें हासिल हैं कि ना भूखे नंगे रहते हो, ना प्यास और धूप तुम्हें सिखाती है, जन्नत में यही है ना सारा कुछ। लेकिन शैतान ने उसे बहका दिया, कहने लगा आदम मैं बताऊं तुम्हें वो दरख्त जिससे अबदी जिंदगी और लासवाल सल्तनत हासिल होगी। आखिरकार दोनों मियां बीवी उस दरख्त का फल खा गए। आपको पता है ना कि ये खैर ख्वाह बन के आया था, दोस्ती की तरह डाली थी और फिर रोता रोता आ गया था, मुझसे तुम्हारी हालत नहीं देखी जाती। वो दरख्त जिसके लिए अल्लाह ने क्या कहा था, तुम इस दरख्त के वला तकरब हाज़िहि शजरत फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन, इस दरख्त के करीब ना जाना तुम ज़ालिम। अल्लाह के डोंट को कर लिया था तो जुल्म हो गया था। नतीजा ये हुआ कि फौरन उनके सतर खुल गए। शैतान का पहला हमला क्या होता है, सतर खोलता है, और सतर वो खोलता है इसलिए कि सतर खोलता है, बेलिबास करता है, बेहिजाब करता है, हया का पर्दा चाक करता है। और फिर हदीस क्या है, वह मल्लम यस्ताही फसना मा शेता, जब तुझ में फिर हया ना रहे तो फिर तू जो चाहे कर। तो पहला हमला जो है वो सतर खोलना और बेहयाई करना। अब एक दूसरे के पर सतर खुल गए तो उन लोगों ने क्या किया, वो लगे अपने आप को जन्नत के पत्तों से ढांकने, क्योंकि हया एक फितरी जज्बा है ना। आदम अलैहिस्सलाम ने रब की नाफरमानी की और राह रास्ते से भटक गया। फिर उसके रब ने उसे बरगजीदा किया और उसकी तौबा कबूल की। याद रखिएगा, बशरी तकाजों पर नबियों से कमियां कुताहियां हुई, लेकिन जब कमी हुई तो उन्होंने क्या किया, तौबा, इस्तग़फ़ार, इस्लाह का वादा। और अल्लाह क्या करता है, इन अल्लाह युहिब्बुत तवाबीन, अल्लाह ने तौबा कबूल कर ली और हदायत बख्शी। फरमाया तुम दोनों फरीक इंसान और शैतान यहाँ से उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो। अब अगर मेरी तरफ से कोई हदायत पहुँचेगी तो जो कोई मेरी इस हदायत की पैरवी करेगा ना वो भटकेगा ना बदबख्ती में मुब्तला होगा। जो मेरे जिक्र और मेरी याद से मुंह मोड़ेगा। आयत नंबर 124 पढ़ें। वमन आरज़ा अन ज़िक्री, अल्लाह फरमा रहा है कि जो मेरे जिक्र से मुंह मोड़ेगा या उसका इनकार करेगा, फ़इन्ना लहू मईशतन ज़ंका, मैं उसके लिए मईशत जिंदगी गुजारने का तरीका, उसकी जिंदगी गुजारना दूभर और अजीरन कर दूंगा। और क्यामत में وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, और क़यामत के दिन उसे अंधा करके उठाऊंगा। मेरे जिक्र से गाफिल था और अंधा था, क़यामत में गाफिल होगा। और दुनिया में अगर जिक्र से गफलत करेगा तो फिर मैं उसकी जिंदगी अजीरन और धूबर कर दूंगा। जिक्र किसे किसे कहते हैं, पीछे बात हो चुकी है। जिक्र नमाज है, जिक्र कुरान है, जिक्र नमाज के बाद के अज़कार हैं, जिक्र सुबह शाम के अज़कार हैं, और जिक्र इसके बाद चलते फिरते तस्बीहात हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ हालतों की मसनून दुआएं। तो अल्लाह कह रहा है कि जो नमाज से, कुरान से, अज़कार से, तस्बीहात से, या जिसके दिल में मेरी याद और जबान पर मेरा नाम नहीं होगा, मैं उसकी ज़िंदगी हराम करके रख दूँ। मैं आपको कई दफ़ा माशे के रुदाद के साथ ये आयात रिलेट करके बताती हूँ। आपने कई दफ़ा देखा होगा और एक्सपीरियंस किया होगा, एक फैमिली अपने इर्द गिर्द कुछ ऐसे मालदार आसूदा घरानों को जिनके पास दौलत, हकूमत, ओदा, इक्तदार, माल, जायदाद, सोने चांदियाँ, रेल पेल है, बड़ी सी कोठी है, गाड़ियों की भरमार है, मुलाजमों की दौड़, एक परेड है जो लगी हुई है, लेकिन घर में सुकून नहीं है, घर में सुकून नहीं है। शौहर कह रहे हैं तुम लोगों ने मेरा जीना हराम कर दिया है,
बीवी रो रही है, तुम लोगों ने मेरी रातों की नींद बर्बाद कर दी है। बच्चे माँ से लड़ रहे हैं, माँ बच्चों से लड़ रही है, मालिकन मुलाजिमों से लड़ रहे हैं, मुलाजिम मालिकन से लड़ रहे हैं। घर के एक एक कुश्ती का अखाड़ा बना हुआ है, बेसकूनी है, गैर इत्मीनान है और फितना फसाद है। क्या वजह है? सारी दुनिया की नेमतें हैं, फिर जिंदगी क्यों दूभर है, फिर जिंदगी क्यों अजीरन है, फिर घर क्यों जहन्नुम बना हुआ है? शायद आप देखेंगे और जायजा लेंगे, इस घर में नमाज नहीं, इस घर में कुरान नहीं, इस घर के अफराद के दिलों में अल्लाह की याद और जबान पे अल्लाह का नाम नहीं, इस घर में अल्लाह के अहकामात नहीं, जिंदगी अजीरन है। रबी आईनी अला जिक्र का व शुक्र का व हुस्न इबादतिक। वो कहेगा परवरदिगार में तो दुनिया में आंखों वाला था, यहां मुझे क्यों अंधा बनाया गया? अल्लाह फरमाएगा, हाँ इसी तरह तू हमारी आयात को जब वो तेरे पास आई थी तूने तो भुला ही दिया था, इसी तरह तू आज भुलाया जा रहा है। इसी तरह हम हज से गुजरने वाले और अपने रब की आयात के नाम मानने वालों को दुनिया में बदला देते हैं और आखिरत का अजाब ज्यादा सख्त और देर पा है। क्या इन लोगों को तारीख के सबक से कोई हदायत नहीं मिली कि इनसे पहले कितनी कौमों को हम हलाक कर चुके हैं जिनकी बर्बाद शुदा बस्तियों में आज ये चलते फिरते हैं? दर हकीकत इसमें बहुत सी निशानी है उन लोगों के लिए जो अक्ल सलीम रखते हैं। अल्लाह हमें इनमें बना दे। अगर तेरे रब की तरफ से पहले एक बात तय ना की गई होती और मोहलत की एक मुद्दत मुकर्रर ना की गई होती तो ज़रूर इनका भी फैसला चुका दिया जाता। बस जो ये बातें लोग इन पर बनाते हैं, सबर करो। जो मुश्किलात दीने हक के रास्ते में आती हैं उस पर सबर करो। और सबर कैसे होगा? सबर के लिए जिक्र, वस्ताईनु बिस्सबरी वस्सला। सबर के साथ जिक्र क्यों? क्योंकि जब जिक्र होगा तो इसके साथ अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब इत्मीनान आएगा। जब जिक्र होगा तो कुर्बे इलाही होगा, जब जिक्र होगा तो दिल शैतान के गंदे वसवसों से बच जाएगा, फिर ही सबर आसान होगा। तो राह हक में आने वाली तकलीफों में सबर करो और सबर के लिए जिक्र करो। कैसे? अपने रब की हमदो सना के साथ उसकी तस्बीह करो। कब? सूरज के निकलने से पहले, गरूब होने से पहले, रात के औकात में भी तस्बीह करो और दिन के किनारों पर भी। क्यों करो? शायद कि तुम्हारा रब राजी हो जाए। इस आयत में जैसे मैंने आपको कल भी बताया था, कुरान में कहीं डायरेक्टली नमाज, पांच वक्त की नमाज के औकात को हाईलाइट नहीं किया गया, इसी तरह इनडायरेक्टली इशारे में औकात बताए गए। यहाँ पर पंजगाना नमाज का हुक्म आ रहा है, या तो जो ये कहा जा रहा है कि इन औकात पे जिक्र करो तो इसका मतलब पांच वक्त की नमाज है, या पांच वक्त की नमाज के बाद के अज़कार हैं। और पांच वक्त की नमाज और पांच वक्त की नमाज के बाद के अज़कार क्या हैं? अल्लाह की रजा का जरिया भी हैं, ये भी आयत समझा रही है। और वैसे इस आयत में मसनून सुबह शाम के अज़कार के औकात और हुक्म भी दिया और बताया जा रहा है। जो मैंने कल आपको कहा और मुझसे सवाल आया कि सुबह शाम के मसनून अज़कार जो हिफाजत की दुआएं हैं वो कब की जाएं, इस आयत से पता चल रहा है कि सुबह शाम के अज़कार सिर्फ सुन्नत मुअक्कदा नहीं है, ये हुक्म खुदाबंदी भी हैं। और इनके औकात क्या हैं? क़बल तुलू शम्स व क़बल ग़ुरूबिहा, फजर के बाद और असर से पहले। अल्लाह हमें जाकिर जबान, शाकिर दिल और साबिर जिस्म और दीन के बेहतरीन मददगार अता फरमाए। और अल्लाह ने फरमाया कि ये करो, सब्र और जिक्र करो और निगाह उठा कर भी ना दिखाओ, देखो दुनिया की दुनियावी जिंदगी की उस शान और शौकत पर जो हमने इन में से मुख्तलिफ किस्म के लोगों को दे रखी है। वो तो हमने उन्हें आजमाइश में डालने के लिए दी है, और तेरे रब का दिया हुआ रिज़्क हलाल बेहतर है। अल्लाहुम्मा इक्फिनी अन हलालिका अन हरामिक व अग्निनी बिफ़ज़लिका अम्मन सिवाक। इसके हलाल बेहतर भी है और पाइंदा भी। अपने अहलो अयाल को क्या करो? वामुर अहलका बिस्सलाती वस्तबिर अलैहा। अपने अहलो अयाल को नमाज का हुक्म दो। हमने कल भी बात की थी, खलीलुल्लाह, ज़बीउल्लाह इतनी बड़ी नमाज के लिए कुर्बानियां और इतनी
पूरी नमाज के लिए दुआएं करने के बाद भी क्या करते हुए नजर आते हैं हजरत इस्माइल, कि वो क्या करते थे, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म देते थे। नमाज का हुक्म देना जिससे मोहब्बत है, वो मोहब्बत का सबसे पहला तरीका है लोगों को नमाज की दावत दे दें, रब के आगे झुकने का पैगाम और कायल और मायल कर दें, ये मोहब्बत का सबसे बड़ा तकाजा है। मैं तो कहती हूं कि बहुत खुदगर्ज है वो माँ, बहुत खुदगर्ज है वो माँ जो खुद तो तहज्जुद भी पढ़ती है, खुद तो फजर भी पढ़ती है, चाश्त की नमाज तक बैठकर फजर का कुरान भी पढ़ती है, लेकिन उसके सामने जवान साल बेटे बेटियां अपनी फजर की नमाज को छोड़ देते हैं, महवे काबे खरगोश रहते हैं। हाँ, माँ कहेगी जरूर, माँ बताएगी जरूर, मोहब्बत से, हिकमत से, प्यार से, दानाई से, नरमी से समझाएगी जरूर, असर ना हो तो वो उसका मामला, लेकिन ऐसी खुदगर्जी तो ना कर लीजिए कि अपनी जन्नत की कुंजी तैयार करने की फिक्र है, अपनी खाल और गोश्त को जहन्नम की आग से बचाने की फिक्र है, और उन प्यारों की जन्नत की कुंजी जिनके लिए घर दुनिया में बनाते हैं, जिनके प्लॉट छोड़ के जाते हैं, पोते पोतियों के लिए प्लॉट खरीदते हैं, और जन्नत की कुंजी की फिक्र ही नहीं करते। मैं आगे चलने से पहले आपको ये जरूर ज़हन नशीन कराना चाहूंगी कि नाबालिग बच्चों की जवाब नमाज का हिसाब और जवाब उनके वालिदैन से है। हदीस के अल्फाज हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से हर शख्स राई है और हर राई से उसकी रईयत के बारे में सवाल किया जाएगा, मर्द अपने घर का राई है और मर्द की गैर मौजूदगी में औरत अपने घर की राइया है। जब शौहर घर में है तो उस नाबालिग बच्चों की नमाज का सवाल और जवाब दे वो है, और जब बाप घर में नहीं है तो घर के जो सारे नाबालिग बच्चे हैं उनकी नमाज का सवाल और जवाब माँ से मौजूद है। आपने फरमाया था ना, 7 साल की उम्र नहीं है, आपने फरमाया था कि जब तुम्हारे बच्चों के दूध के दांत गिर जाएं तो उन्हें नमाज का हुक्म दो। इस छोटी सी कच्ची उम्र में उनको नमाज की तरबियत कर दी गई है ताकि बड़े होकर उनको डंडे ना मारने पड़े। तो लिहाजा ये वो उम्र है कि जब बच्चे बलूग तक नमाजों का हिसाब किताब माँ बाप से है। अगर नाबालिग बच्चे नमाज नहीं पढ़ते तो हिसाब किताब माँ बाप से, हाँ जब वो बालिग होकर नहीं पढ़ेंगे तो हिसाब उनसे अपना होगा, फिर गुनाह माँ बाप को नहीं होगा। लेकिन अगर वो बालिग होकर महज इसलिए पढ़ेंगे कि माँ बाप ने पढ़ना सिखाया था और माँ बाप ने तरगीब दी थी और माहौल बनाया था, और दूसरा तरीका ये कि वस्तबिर अलैहा, सिर्फ उनको ना कहो, खुद अपने नमूने भी दो। माँ बाप 5 वक्त की नमाज का हुक्म दें और खुद जरा नफल पढ़ के दिखाएं कि हम तो सिर्फ ये नहीं, इससे ज्यादा भी पढ़ रहे हैं, तो इंशाल्लाह वो जाती नमूने से भी सीखेंगे। इसलिए अगर बच्चे नमाज पढ़ेंगे तो वो बच्चे और बच्चों की नमाज जो है वो उनके लिए सदका जारिया भी बनेगी। रब्बी जालनी मकीम सलाती व मिन सुर्रियती, हम तुमसे कोई रिस्क नहीं चाहते, रिस्क तो हम तुम्हें दे रहे हैं, और अंजाम की भलाई तकवाही के लिए। वो कहते हैं कि ये शख्स अपने रब की तरफ से कोई निशानी कौन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोजज़ा क्यों नहीं लाता, और क्या उनके पास अगले सहीफ़ों की तमाम तालीमात का बयान वाज़े नहीं है? अगर हम उसके आने से पहले इनको किसी अजाब से हलाक कर देते तो फिर यही लोग कहते कि ए हमारे परवरदिगार, तूने हमारे पास कोई रसूल क्यों ना भेजा कि जलील और रुस्वा होने से पहले हम तेरी आयात की पैरवी इख्तियार कर लेते। इनसे कह दो हर एक अंजाम कार के इंतजार में है, बस अब मुंतजर रहो, अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा कि कौन सीधी राह चलने वाला है और कौन हदायत याफ्ता है। अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाहुम्मा अल्हिमना रुश्दन व आइज़ना मिन शुरूरे अनफुसिना। अल्लाह हमारे, हमारी औलादों के दीन, ईमान और इस्लाम और हया, इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमा, बे नमाजियों को नमाज की तौफीक अता फरमा, गुमराहों को हदायत अता फरमा। सदकल्लाहुल अज़ीम। सूरा अल अंबिया मक्की सूरत है और 7 रकुआत, 111 आयात, तरतीब के एतबार से 21वें और नजूली एतबार से 73rd नंबर पर आने वाली आयत है। इसमें 1187 कलिमात हैं और 5154 हरूफ हैं, और इसका नाम इस हवाले से है कि मुख्तलिफ अंबिया के किस्से इसमें बयान किए गए हैं। मक्का का जो मुतवस्सत और दरमियाना सेकंड पीरियड है उसमें इस सूरत को नाजिल किया गया है, और अगर इसके बुनियादी मजमून देख लें तो अकीदा तौहीद पर बात है और शिर्क की नफी के दलाइल दिए गए हैं, और
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान की दावत दी गई है और जो एतराज़ात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लगाए गए थे उन एतराज़ात के जवाब दिए गए हैं। और असल बात जो सूरह अंबिया में, अगर मैं इसका खुलासा बयान करूं तो जो बेसिक बात समरी नटशेल में बताई गई है वो ये है कि अल्लाह इसमें यह समझाएगा कि दुनिया इम्तिहान का है। ये दुनिया कोई स्टेज, कोई थिएटर नहीं है कि जहां आए और अपना रोल परफॉर्म करें और जाएं और उसके बाद खलास। नहीं, ये दुनिया इम्तिहान का है, एग्जामिनेशन हॉल है। इसमें आने वाले जो मुख्तलिफ हालात हैं, जो सिचुएशंस हैं, जो कंडीशंस हैं, जो अपनी ज़िंदगी में इनकाउंटर करते हैं, हमारी नेमतों का मिलना छिलना, ये सब हमारे इम्तिहान के पर्चे हैं, हमारी असाइनमेंट्स हैं और हमारी एग्जामिनेशंस हैं। अल्लाह इस दुनिया के इम्तिहान गाह में तुम्हें मुख्तलिफ तरीके से आजमाएगा। अल्लाह मुख्तलिफ तरीकों से आजमाता है, कभी देकर आजमाता है, कभी ना देकर आजमाता है, कभी देने के बाद वापस लेकर आजमाता है और कभी ना देने के बाद देकर आजमाता है। और यहाँ पर फिर नबियों के किस्से आएंगे। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा आएगा कि कैसे एक बुतपरस्त माशरे में उन्होंने आँख खोली और शिर्क से आजमाए गए और फिर तौहीद देकर आजमाए गए, कि कैसे तौहीद एक मुशरिकाना माहौल डिप्राइव कर दिया गया उनको अच्छे माहौल से और फिर नेमत दे दी गई उनको तौहीद पर ईमान की और वो उनकी आजमाइश थी कि कैसे उन्होंने रिएक्ट किया और कैसे रिलेट किया। फिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की रुदाद, उनकी तो रुदाद ही जिक्र और शुक्र की रुदाद है ना, तो उनकी रुदाद आएगी कैसे अल्लाह ने नेमतों से नवाजा और उन्होंने शुक्र किया। और फिर उसके बाद हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जो सब्र का एक पहाड़ हैं और उनकी रुदाद ही सब्र अय्यूब मशहूर है। फिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की रुदाद के जब उन्होंने बेसब्री की थी तो फिर मामला क्या हुआ था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इक़्तारबा लिन्नासि हिसाबुहुम वहुम फी गफलतिन मुअरिज़ून। इक़्तारबा, करीब आ लगा, करीब आ लगा लोगों के हिसाब का वक्त। वक्त तो करीब ही आ लगा है, इसीलिए कहा जाता है हिसाब लें इससे पहले के हिसाब लिया जाए, नमाज पढ़ें इससे पहले के नमाज पढ़ी जाए, मिलके दुआ भी कर लें और ये दुआ अपनी दुआओं का लाजिम हिस्सा भी बना लीजिए। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबें यसीरा। अल्लाह जब तेरे सामने हाजिर हों तो हमारा हिसाब आसान लेना। अल्लाह सुबहाना ताला फरमा रहे कि करीब आ लगाए, क़यामत का दिन, हिसाब किताब का दिन। अल्लाह के नज़दीक जो वक्त और मियाद है वो हमारी वक्त और मियाद से बहुत फ़र्क है। अल्लाह का एक दिन जो है वो दुनिया के 1,000 साल के बराबर है। और अल्लाह सुबहाना ताला ने कुरान में एक और जगह फरमाया ना, इक़्तरबत अस्साअतु वन्शक्कल क़मर, के क़यामत करीब आ लगी और चांद फट गया। तो गोया कुरान क़यामत और हिसाब किताब और यौम-उद-दीन के करीब आने का तज़किरा कुरान में 1 से ज़्यादा दफ़ा मौजूद है और वो अल्लाह के नज़दीक करीब है। करीब आ लगा है लोगों के हिसाब का वक्त और उनका हाल क्या है कि वो गफलत में मुंह मोड़े हैं। उनके पास जो ताज़ा नसीहत भी उनके रब की तरफ से आती है ना, उसको तकल्लुफ से सुनते हैं और खेल में पड़े रहते हैं और दिल उनके दूसरी फिक्रों में मुनहमिक हैं, इन्वॉल्व हैं, बिजी हैं, प्री ऑक्यूपाइड हैं। आज कौन से दूसरे फिक्रें? कल हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह का बाख़ी और नफ़सिक, उनके फिक्रों और गमों का पैमाना देखा और दुनिया के कुछ गमों के पैमाने देखे। आज गमों के पैमाने क्या हैं? हमारे घर, घर नहीं, घर छोटा है, बुरी आबादी लोकेलिटी में है, पुरानी फर्निशिंग है। हाँ, घरों के फिक्र, घरों को बनाने के फिक्र, उनको सजाने और भरने के फिक्र और सजाने भरने बनाने के बाद उनको दिखाने के फिक्र, जोड़े बनाने की फिक्र, उनको सजाने की फिक्र और बना सजा के फिर लोगों को दिखाने की फिक्र, गाड़ियों की फिक्र, जेवरात की फिक्र, प्रॉपर्टीज़ की फिक्र नहीं। फिक्र तो अपने और अपने अहले खाना को जहन्नुम की आग से बचाने की फिक्र। अल्लाह हमें वो गम आखरत अता फरमा, अल्लाह हमें उन बड़े फिक्रों से आशना कर दे। ज़ालिम आपस में सरगोशियां करते हैं कि ये शख्स कौन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर तुम जैसा एक बशर ही तो है। नबियों पर हमेशा उनके दौर के लोगों ने उनकी बशरियत का एतराज़ किया और उनकी रसालत और नबूवत को मानने से मुनकर रहे।
फिर क्या आंखों देख के जादू के फंदे में फंस जाओगे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मेरा रब हर उस बात को जानता है जो आसमान और जमीन में की जाए, और वो समी और अलीम है। वो कहते हैं बल्कि ये तुपरा गंदा ख्वाब है, बल्कि ये मन घड़त है, बल्कि ये शायरी है, वरना लाए वो कोई निशानी जिस तरह पुराने जमाने में रसूल निशानियों के साथ भेजे गए थे। हालांकि इनसे पहले कोई बस्ती जिसने हमने हलाक किया है ईमान नहीं लाई, अब क्या ये भी ईमान नहीं लाएंगे? रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना वक़िना अज़ाबन नार। तुमसे पहले पहले भी हमने इंसानों ही को रसूल बनाकर भेजा था जिन पर हम वही करते थे। तुम लोग अगर इल्म नहीं रखते तो अहले किताब से पूछ लो। इन रसूलों को हमने कोई ऐसा जिस्म नहीं दिया था कि वो खाते ना हो, वो सदा जीने वाले हों। फिर देख लो आखिरकार हम उनके साथ अपने वादे पूरे किए और उन्हें और जिस जिस को हमने चाहा बचा लिया और हद से गुजर जाने वालों को हलाक कर दिया। लोगों, हमने तुम्हारी तरफ एक ऐसी किताब भेजी है जिसमें तुम्हारा ही जिक्र है। कुरान में किसकी बातें? हमारी बातें, हमारे अहकामात, हमारे हलाल हराम डूज डोंट्स, हमारे फायदे नुकसान की बातें, हमारे अजवाज की, हमारे औलादों की, हमारे वालदैन के साथ, हमारे रिश्तेदारों के साथ, हमारी बस्ती कौम मिल्लत और उम्मत के अहकामात हैं। क्या तुम समझते नहीं हो कितनी ही जालिम बस्तियां हैं जिनको हमने पीस के रख दिया? अल्लाह हमें इनमें ना बनाना। और उनके बाद दूसरी किसी कौम को उठा लिया, जब उनको हमारा अजाब महसूस आता हुआ महसूस होने लगा ना तो वहां से भागने लगे। फिर जब वो वहां से भागने लगे तो कहा गया, भागो नहीं, जाओ अपने उन्हीं घरों में और ऐश के सामानों में जिनके अंदर तुम चैन किया करते थे, शायद ये कि तुमसे पूछा जाए। फिर कहने लगे, हाय हमारी कमबख्ती, बेशक हम खतावार थे। ये तो मुझे लगता है आज की रुदाद कि उनसे कहा गया कि जाओ अब उन्हीं घरों में, आज यही रुदाद है ना। मुअज्जिन कब से, जब से ये पाकिस्तान की रियासत बनी है, मुअज्जिन मस्जिदों में हैया अल सलाह हैया अल फलाह की अजाने दे दे कर गूंजती हैं ये अजाने, लेकिन सुस्तियां कमियां कोताहियां काहिलियां जिद ढिटाई और बस औकात के तसव्वुर के कोई जरूरत नहीं होती है मस्जिद में जाने की। घर में भी मर्दों की नमाज होती है, ये मुल्ला जो है ये तशद्दुद करते हैं, ये बहुत ज्यादा फिनेटिक और सख्ती का मामला करते हैं, घर में नमाज बथेरी है बस, और क्या करने है? अब सारा दिन मस्जिद के चक्कर लगाते रहे? ऐसी जिद और ढिटाई और तकब्बुर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के बावजूद अल्लाह सुभाना ताला के हुक्म से आज मस्जिदें बंद हो गई, आज मस्जिदें बंद हो गई। हम चाहें भी, हम ख्वाहिश भी रखें तो मस्जिदों में नहीं जा सकते। अल्लाह ने कहा, अब रहो उस घर में, वो जिस घर की मोहब्बत, जिसके कंफर्टेबल लाउंज के सोफे पर बैठ के तुम अपने क्रिकेट मैच की वजह से मस्जिद में आना छोड़ देते थे ना, अब रहो उसी घर में। अब लॉकडाउन हो गए, अब घरों में बंद है, अब रहो इसी घर में। अब उन्हीं घरों में रहना काट रहा है, अब उन्हीं घरों में रहना हमें तंग कर रहा है, और उसी घर में रहना हमें मुशक्कत तलब रख रहा है। जिस घर में रहने के शौक में और मोहब्बत में और सुस्ती में और आसाइश में अल्लाह के घर जाना हम तर्क कर देते थे, फिर उस वक्त वो कहेंगे, हाय हमारी कमबख्ती, बेशक हम खतावार थे। अल्लाह हमें अपनी खता को समझने, और अल्लाह सुभाना ताला रमज़ान की उन घड़ियों से पहले हमें हमारी मस्जिदों की इज्तमाईयत को लौटा दे। मेरी बस्ती को, मेरी मुमलिकत खुदादाद को, उम्मत मुस्लिमा को अल्लाह सुभाना ताला रमज़ानुल मुबारक की इज्तमाई तरावी की इबादत से महरूम ना करना। और वो यही पुकारते रहे यहाँ तक कि हमने उनको खलियान कर दिया। अल्लाह इस छोटे अजाब से पहले हमें पलट कर इस्तग़फार और इस्लाह की तरफ लौटने वाला बना, और अल्लाह हमें उस बड़े अजाब से बचा ले। हमने उनको खलियान कर दिया, ज़िंदगी का एक शरारा तक उनमें ना रहा। हमने इस आसमान और ज़मीन को जो कुछ भी इनमें है ना, खेल के तौर पर नहीं बनाया। अगर हमने खिलौना बनाना होता ना और यही बस हमारा काम होता तो अपने पास से कर लेते, मगर हम तो बातिल पर हक की चोट लगाते हैं जो इसका सर तोड़ देती, और वो देखते देखते मिट जाते, और तुम्हारे लिए तबाही है उन बातों की वजह से जो तुम बनाते हो। ज़मीन और आसमानों में जो मखलूक है अल्लाह की है। जो फरिश्ते उसके पास है ना, वो अपने आप को बड़ा समझ के बंदगी से सरताबी करते हैं और ना ही सुस्ती और मलूल करते हैं, शब रोज़ उसकी तस्बीह करते हैं, दम भी नहीं लेते। क्या उन लोगों के बनाए हुए अर्जी खुदा ऐसे हैं कि बेजान को जान बख्श के उठा खड़ा करें? अगर ज़मीन और आसमान में अल्लाह के सिवा को दूसरे खुदा होते तो ज़मीन और आसमानों का निज़ाम बिगड़ जाता। बस पाक है अल्लाह रब्बुल अर्श उन बातों से जो ये लोग बना रहे हैं।
वो अपने कामों के लिए किसी के आगे जवाब दे नहीं, और वो सब उसके आगे जवाब दे हैं। क्या उसे छोड़कर उन्होंने दूसरे खुदा बना लिए हैं? इनसे कहो लाओ अपनी दलील, ये किताब भी मौजूद है जिसमें मेरे दौर के लोगों के लिए नसीहत है, और वो किताबें भी मौजूद हैं जिनमें मेरे से पहले लोगों के लिए नसीहत थी, मगर इनमें अक्सर लोग हकीकत से बेखबर हैं, इसलिए मुँह मोड़े हुए हैं। हमने तुम में से पहले जो भी रसूल भेजा उसको यही वही की है कि इससे मुँह मोड़े उसको यही वही की है कि मेरे सिवा कोई खुदा नहीं, बस तुम लोग मेरी बंदगी करो। ये कहते हैं रहमान औलाद रखता है, कौन? उज़ैर इब्नुल्लाह, ईसा इब्नुल्लाह, फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां। सुभान अल्लाह, वो तो अल्लाह के बंदे हैं जिन्हें इज्जत दी गई है। ये सारे के सारे अंबिया और फरिश्ते उसके हजूर बढ़ के बोलते नहीं हैं, बस उसके हुक्म पर अमल करते हैं, और जो कुछ उनके सामने है वो भी जानते हैं, जो कुछ उनसे ओझल है वो उससे भी बाखबर है। वो किसी की सिफारिश नहीं करते बजुस उसके जिसके हक में सिफारिश सुनने पर अल्लाह राजी हो, और वो उसके खौफ से डरते रहते हैं। और जो कोई उनमें कह दे अल्लाह के सिवा मैं भी खुदा हूँ, तो हम ज़रूर हम उसे जहन्नुम की सजा देंगे। हमारे यहां जालिमों का यही बदला है। क्या वो लोग जिन्होंने नबी की बात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानने से इनकार कर दिया है गौर नहीं करते कि सब आसमान और जमीन बहम मिले हुए थे, फिर हमने उन्हें जुदा कर दिया। ये साइंटिस्ट भी इस बात को रिकन्फर्म करते हैं कि कायनात जमीन की क्रिएशन के वक्त ये सब कुछ हुआ था, फिर हमने उन्हें जुदा कर दिया और पानी से जिंदा चीज़ें पैदा की। क्या वो हमारी इस खल्लाकी को नहीं मानते? हमने ज़मीन में पहाड़ जमा दिए ताकि उन्हें लेकर ढलक ना जाएं, कुशादा राहें बनाएं, शायद ये के लोग अपना रास्ता मालूम करें, आसमान को महफूज छत बनाया, मगर ये है कि निशानियों की तरफ तवज्जो ही नहीं करते। वो अल्लाह ही है जिसने रात और दिन बनाए, सूरज और चांद को पैदा किया, सब एक एक फलक में तैर रहे हैं, और हमेश की तो हमने तुमसे पहले किसी इंसान के लिए रखी ही नहीं। अगर तुम मर गए तो क्या ये लोग हमेशा जीते रहेंगे? हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला गमरातिल मौत व सकरातिल मौत, और हम अच्छे और बुरे हालात में डाल के तुम सब की आजमाइश करेंगे। अल्लाह सुभाना ताला हम पर हमारी ताकत से ज़्यादा बोझ ना डालना, आखिरकार तुम्हें हमारी ही तरफ पलटना है। ये मुनकरीन हक जब तुम्हें देखते हैं तो तुम्हारा मजाक बना लेते हैं, कहते हैं क्या ये वो शख्स है जो तुम्हारे खुदाओं का जिक्र किया करता था, और अपना हाल ये कि मुनकर के जिक्र से भी मुनकर है। इंसान जल्दबाज है, अभी मैं तुम्हें अपनी निशानियां दिखाई देता हूँ, जल्दी ना मचाओ। ये लोग कहते हैं आखिर ये धमकी पूरी कब होगी अगर तुम सच्चे हो? काश इन काफरों को उस वक्त का कुछ इल्म होता, जबकि ना ये अपने मुंह से आग बचा सकेंगे और ना पीठों से, और ना ही इनको कहीं से मदद पहुंचेगी। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार। वो बला अचानक आएगी और उन्हें इस तरह यक लख दबोच लेगी कि ये ना उसको दफा कर सकेंगे और ना ही उन्हें लम्हा भर मोहलत मिलेगी। मजाक तुमसे पहले रसूलों का उलाया जा चुका है, मगर उन मजाक उड़ाने वाले इस चीज के फेर में आकर रहे जिनका वो मजाक उड़ाते थे। इनसे कहो कौन है जो रात को या दिन को तुम्हें रहमान से बचा सकता हो, मगर ये अपने रब की नसीहत से मुंह मोड़ रहे हैं। क्या ये कुछ ऐसे खुदा रखते हैं जो हमारे मुकाबले में उनकी हमायत करें? वो तो खुद ना अपनी मदद कर सकते हैं और ना ही हमारी ताईद उनको हासिल है। असल बात यह है कि इन लोगों को और इनके आबाओ अजदाद को हम जिंदगी का सरो सामान दिए चले गए, यहाँ तक कि उनको दिन लग गए, मगर क्या उन्हें नजर नहीं आता कि हम जमीन को मुख्तलिफ सिमतों से घटाते चले आ रहे हैं? फिर क्या ये गालिब आ जाएंगे? उनसे कह दो मैं तो वही की बुनियाद पर तुम्हें मुतनब्बे कर रहा हूं, मगर बहरे पुकार को नहीं सुना करते, मगर बहरे पुकार को नहीं सुना करते जबकि उन्हें खबरदार कर दिया जाए, और अगर तेरे रब का अजाब जरा उन्हें छू जाए ना तो भी चीख उठते हैं, हाय हमारी कमबख्ती, हम खतावार थे। कयामत के रोज हम ठीक ठीक तोलने वाले तराजू रख देंगे, फिर किसी शख्स पर जरा बराबर जुल्म नहीं होगा। जिसका राई के दाने के बराबर भी कुछ किया धरा होगा ना, वो हम सामने ले आएंगे, और हिसाब लेने के लिए हम काफी हैं। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबें यसीरा,
कयामत के दिन जो मीज़ाने अतल और जो वो तो तराजू रखा जाएगा, यहाँ पर बताया जा रहा है कि वो ज़रा बराबर भी उस पर जुल्म नहीं होगा और वो बहुत हसास होंगे। एक जगह हदीस में आता है कि वो राई के दाने के बराबर भी हसास होगा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस में आता है कि वो जूं के अंडे के बराबर भी फ़र्क को डिटेक्ट कर लेगा। याद रखिए, कोई नेकी छोटी समझ के आज के बाद छोड़नी नहीं है, और कोई गुनाह छोटा समझ के आसानी से कर नहीं लेना। पहले हम मूसा और हारून को फुरकान और रोशनी और जिक्र अता कर चुके हैं, उन मुत्तकी लोगों की भलाई के लिए जो बेदेखे अपने रब से डरते हैं और जिनको हिसाब की उस घड़ी का खटका लगा है। और अब ये बाबरकत जिक्र हमने तुम्हारे लिए नाजिल किया है, फिर क्या तुम इसको कबूल करने का इनकार करते हो? उससे पहले हमने इब्राहिम को दानिशमंदी और होश बख्शी, हम उसको खूब जानने वाले हैं। याद करो वो मौका जबकि उसने अपने बाप और अपनी कौम से कहा था, ये मूर्तें कैसी हैं जिनके तुम गर्विदा बने हो? उन्होंने जवाब दिया, हमने अपने बाप दादा को उनकी इबादत करते पाया था। उसने कहा, तुम भी गुमराह, तुम्हारे बाप दादा भी गुमराही में पड़े हैं। उन्होंने कहा, क्या तू हमारे सामने अपने असली ख्यालात पेश कर रहा है या मजाक? उसने जवाब दिया, नहीं, बल्कि फिलवाके तुम्हारा रब वही है जो जमीनों आसमानों का रब है और उनका पैदा करने वाला है। इस पर मैं तुम्हारे सामने गवाही देता हूँ और खुदा की कसम, मैं तुम्हारी गैर मौजूदगी में ज़रूर तुम्हारे बुतों की खबर लूँगा। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा आ रहा है कि वो आजमाए गए थे एक बुत परस्त माहौल और माशरे से। 2100 साल 2100 BC इराक का इलाका उर की बस्ती, एक बुत परस्त माहौल, हर तरफ बुत ही बुत, शुमास देवता, ननार देवता, सितारों के देवता। ये तो माशरा और बरादरी थी, घराना घराना तो बुत परस्तों का और बुत गरों का घराना था। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दादा भी बुत गर थे, उनके वालिद था बराहीम, पिदर और पिसर आज़र हैं। हज़रत इब्राहिम के का वालिद आज़र बुत गर था। फॉर हज़रत इब्राहिम्स फैमिली बुत वॉज लाइक एवरीथिंग, इट वॉज लाइक एवरीथिंग। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद जो है वो बहुत माहिर बुतगर था, और हमें पता चलता है कि उसने बहुत ही एक सोने का और एक चांदी का एक जड़ाऊ बुत बनाया जिसमें बड़े खूबसूरत मोती और जवाहरात लगाए और वो बादशाह नमरूद को पेश किया, और नमरूद बहुत खुश हुआ। और उसकी महारत और फन देखकर नमरूद ने यह दरख्वास्त की कि क्या करो कि मेरे लिए भी बुत बना दो, तुम ऐसे करो कि मेरा बुत बना दो। अब जब उसका बुत, नमरूद का बुत, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद ने नमरूद का बुत बनाया तो वो बहुत खुश हुआ, और नमरूद ने आज़र को अपना चीफ दरबारी बुतगर बना लिया। अब ज़रा सोचें, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के घर वालों के लिए बुत मोहब्बत भी थी, अकीदत भी थी, उनकी इबादत का महवर और मरकज भी थे, उनकी हाजत रवाई का जरिया और सोर्स भी थे, उनकी ख्वाहिशात का महवर और मरकज भी थे, वो उनका फ़न था, उनके हुनर था, उनका पेशा था, उनका जरिया माश था, उनका सोर्स ऑफ लाइफ और अर्निंग था। गोया बुत वॉज लाइक देयर लाइफ लाइन, बुत वॉज देयर लाइफ लाइन फॉर हिज फैमिली। इस माहौल में आंखें खोलकर जब उन्होंने सूरज चांद सितारों को रुदाद आएगी देखा तो उन्होंने तौहीद को पहचान लिया। अल्लाह ने उस मुशकाना माहौल से आजमाया था, वो माहौल बुरा दिया था, तौहीद परस्त माहौल नहीं दिया था, मुशकाना माहौल से आजमाया था, लेकिन हज़रत इब्राहिम को तौहीद की नेमत से नवाजा था, ये आजमाइश थी उनके लिए। इस तौहीद की नेमत मिलने के बाद उन्होंने क्या किया? आज बहुत से माशरे में लोग ये कहते हैं कि अच्छा, हम इबादत और बंदगी अल्लाह की कर लेते हैं, नमाज भी पढ़ लेते हैं, रोज़ा भी रख लेते हैं, ज़कात भी दे लेते हैं, हज भी कर लेते हैं, लेकिन क्या हम अपने कारोबार में बेईमानी धोखा फ्रॉड कर लेते हैं? हज़रत इब्राहिम कुड हैव वेरी मच, एनीबॉडी इन हिज पोजीशन कुड हैव वेरी मच सेड कि अच्छा, मैं बंदगी अल्लाह की कर लेता हूँ, तस्बीह नमाज रोज़ा सब कुछ अल्लाह के लिए करता हूँ, लेकिन बुत मेरा कारोबार है, मेरा बिजनेस है, ये मैं बना बना के बेचता हूँ। लेकिन नहीं, अगरचे बुत हैं जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ान, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये है उसे आजमाइश पर इनका तरीका। इन बुतों की मोहब्बत और इस तौहीद को मिलने के बाद इस आजमाइश में हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीका था कि उन बुतों से कट के अलग हो गए, अपना घर बार जायदाद कारोबार धंधा पेशा प्रोफेशन फन हुनर हकूमत ओदा माँ बाप मोहब्बतें बस्ती सब छोड़ दी थी। ये है आजमाइश में कामयाबी,
ये है वो तरीका जो रब सब्र का और इस्तकामत का सिखा रहा है मुझे और आपको आजमाइशों में। और फिर सब कुछ तोड़ने के छोड़ने के बाद फिर बुतों को पाश पाश किया। कैसे किया आप पढ़े। उन्होंने कहा कि मैं तो इनकी तुम्हारी गैर मौजूदगी में कौम गई हुई थी ना अपने मेले पे, तो पीछे से घुस गए, उसने उनको टुकड़े टुकड़े कर दिया और सिर्फ उनके बड़े बुत को हुबल का बुत जो है ना उसको छोड़ दिया और हथौड़ा उसके कंधे पे रख दिया। शायद है कि वो उसकी तरफ रजू करें। उन्होंने आकर बुतों का हाल देखा तो कहने लगे हमारे खुदाओं का ये हाल किसने कर दिया, बड़ा ही कोई जालिम है, कैसे खुदा है कोई कि उनका कोई हाल करे। लेकिन ये अक्ल मारी जाती है ना मुश्रिकों की। बाज़ लोग बोले हमने एक नौजवान को इनका जिक्र करते हुए सुना है जिसका नाम इब्राहिम है, उन्होंने कहा तो पकड़ लाओ उसे सबके सामने ताकि लोग देख लें कि अब उसकी कैसी खबर ली जाती है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के आने पर उन्होंने पूछा क्यों इब्राहिम तूने हमारे खुदाओं के साथ ये हरकत की थी। उसने जवाब दिया बल्कि ये तो उनके सरदार ने की है, उससे पूछ लो ना अगर ये बोलते हैं। ये सुनकर वो अपने जमीर की तरफ पलटे और दिलों में कहने लगे वाकई तुम तो जालिम हो। बात समझ आ गई थी मगर फिर उनकी मत पलट गई। अरे शिर्क ऐसी ही बात है, सरों पे कानों पे डांट और मोहरें लगा देता है। फिर उनकी मत पलट गई और बोले तू जानता है ये बोलते नहीं, अरे बोलते नहीं है सुनते नहीं है, अपने आप को बचा नहीं सकते तो ये कैसे खुदा है, ये शिर्क और बुत परस्ती है, ये ऐसे मोहरें लगाता है। इब्राहिम कहने लगा फिर तुम अल्लाह को छोड़कर उन चीज़ों को पूछ रहे हो जो ना तुम्हें नफ़ा पहुँचाने पर कादिर है ना नुकसान, तुफ़ है तुम पर और उन माबूदों पर जिनकी तुम अल्लाह को छोड़कर पूजा कर रहे हो, क्या तुम अकल नहीं रखते। अब जब कोई जोर नहीं बना तो फिर कोई जवाब कोई लॉजिक कोई दलील नहीं बनी तो फिर जोर लगाने लगे। उन्होंने कहा जला दो इसे, हमायत करो अपने खुदाओं की। अल्लाहु अकबर, तुम्हारे खुदा कैसे हैं जिनको तुम्हारी हमायत और हिफाजत की ज़रूरत है। हमायत करो अपने खुदाओं की अगर तुम्हें कुछ करना है। हमने कहा क्या कहा, قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرَدًا وَسَلَامًا عَلَى إِبْرَاهِيمَ। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तौहीद पर जम के इस्तकामत दिखाई थी, अल्लाह की अतात और बंदगी पर जम गए थे, अल्लाह की मदद के वादों पर तवक्कुल करके इस्तकामत से उनके बुतों को तोड़ दिया था। अल्लाह की मदद तो आनी थी ना। जब मुश्रिक इन्होंने बुत परस्तों ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए एक बहुत बड़ी आग की अलाव तैयार करने का इरादा किया। और मैं आपको बताऊं हमें रवायात से ये पता चलता है कि जब आग अलाव तैयार करने का हुक्म दिया गया था तो इसको उन्होंने इतना नेकी का काम समझ के तैयार किया कि जो बस्ती की बूढ़ी बीमार औरतें हैं उन्होंने मन्नतें मान ली थी कि अगर हम अपने बुतों को राजी करने के लिए अगर हम आग के लिए लकड़ियां जमा करेंगे तो हमें शिफा दे देना हमारे बुतों। और मैं आपको ये भी बताऊं कि उस आग के अलाव के लिए लकड़ियां हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अपने घर वालों ने भी जमा की थी। दुख तो आया होगा, दुख तो हुआ होगा, गम तो हुआ होगा जब अपने अपनों को जलाने के लिए आग जलाने का बंदोबस्त करें तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दिल जला तो होगा, दिल कुढ़ा तो होगा। लेकिन याद रखिएगा ये पैमाना नहीं है हक का, ये गम दुनिया के गम दुनिया के फिक्र दुनिया की परेशानियां ये गम ही आरजी हैं। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इन गमों के बावजूद इस्तकामत से जमे रहे थे, डटे रहे थे। और फिर इतना बड़ा आग का अलाव था कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बनफ्स नफीस पकड़ के तो डालना ही मुश्किल था, एक मेंजनीक में कैटापुल्ट में बिठा दिया गया था जिसमें लोड करके इनको उस आग के हवाले करना था। हमें पता चलता है कि उस मेंजनीक में जब बिठाया गया था तो हज़रत जिब्राइल तशरीफ़ लाए थे, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए गए थे ना ताइफ में, तो तब हज़रत जिब्राइल तशरीफ़ लाए थे कि अगर आप हुक्म दें तो पहाड़ों का जो फरिश्ता है इन पर पहाड़ गिरा दे, तो हज़रत जिब्राइल तशरीफ़ लाए थे। जालिमों ने जुल्म इन दोनों मौकों पर इतना किया था मुश्रिकों ने कि अल्लाह के फरिश्ते और अल्लाह की मखलूक भी हिल के रह गई थी। तो हजरत जिब्राइल तशरीफ लाए और उन्होंने भी तब इस मौके पर भी यही दरख्वास्त की थी खलीलुल्लाह से कि अगर आप कहें तो इस बस्ती को पीस के रख दिया जाए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत जिब्राइल से मुखातिब होकर सिर्फ यही कहा था कि जिब्राइल तो मुझे सिर्फ एक बात की तस्दीक कर दो कि क्या मेरा रब मुझे देख रहा है। ईमान की कमी नहीं थी, पता था कि रब समी है बसीर है अलीम है हकीम है, लेकिन बस एक तस्दीक ईमान की इस्तकामत के लिए ज़रूरी थी। जिब्राइल अल्लाह सुबहाना ताला के हजूर सवाल लेकर हाजिर हुए, अल्लाह सुबहाना ताला ने जवाब दिया, हज़रत जिब्राइल ने पहुँचाया कि अल्लाह फरमाते हैं कि खलीलुल्लाह आप मेरी निगाह में हैं कि मैं आपको देख रहा हूँ।
हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर जिब्राइल तो मेरे और मेरे रब के दरमियान से हट जाओ। ये है तवक्कुल, ये है अल्लाह पर ईमान कि जब पता है कि मेरा रब समी है, वो सुन रहा है, वो देख रहा है बसीर के मेरे साथ क्या हो रहा है, और वो हकीम इसके बावजूद भी अगर ये होने देगा ना तो इसमें उसकी कोई हिकमत है। तवक्कुल करके बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अब राजी बरजा है, हस्बी अल्लाह हस्बुन अल्लाह निअमल माउला व निअमल वकील। जब ऐसा तवक्कुल हो, जब ऐसा सबर हो, जब ऐसी इस्तकामत हो, तो इन्नल्लाह मा साबिरीन, अल्लाह मदद करता है साबरों की, और वो अपनी शान से करता है, कभी हवाओं से, कभी पहाड़ों से, कभी समुद्रों से, कभी दरख्तों से, कभी मिट्टी से। अल्लाह ने कहा आग ठंडी हो जाओ, सुपर नेचुरल तरीकों से मेरा रब मदद करता है, गैर कुदरती तरीकों से अल्लाह ने मदद की, कभी आग ठंडी हुई, हो जाएगी अल्लाह के साबरों के लिए, ठंडी हो गई आग। और फिर अल्लाह ने कहा इतनी भी ठंडी ना होना, कैसी ठंडी होना, वस्सलामन अलल इब्राहिम, बागो बहार बन गई हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए। कितना बड़ा मुशाहिदा, लोगों ने मुशाहिदा किया, सिर्फ दो लोग ईमान लाए थे, हजरत लूत अलैहिस्सलाम और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की चचाजात हजरत सारा, और फिर हिजरत कर गए। हमें यह भी पता चलता है कि इस आग को बुझाने के लिए, इस आग को बुझाने के लिए अल्लाह की मखलूक चरिंद परिंद भी आए थे। नहीं आया था तो वो गिरगिट नहीं आया था, और आई थी तो एक छोटी सी नन्नी मुन्नी चिड़िया अपनी चोंच में अपनी ताकत और अपनी इस्तेताद के मुताबिक दो पानी की बूंदे लेकर अपनी उस आग को मिटाने में जो किरदार कर सकती थी, वो दो पानी की बूंदे लेकर खलीलुल्लाह की उस भड़काई जाने वाली आग को बुझाने के लिए आई थी। लम्हा फिक्र है, हम जरा सोचें, आज हमारे सामने हमारे कितने मुसलमान बहनों और भाइयों को जुल्म की आग में जलाया जा रहा है, काटा जा रहा है, पीसा जा रहा है, तड़पाया जा रहा है, माजूर किया जा रहा है, यतीम किया जा रहा है, बेवा किया जा रहा है, बेघर किया जा रहा है, बेइस्मत किया जा रहा है। हम ये सब कुछ देखकर हम अपनी ताकत और इस्तेताद से इस छोटी सी चिड़िया जैसे भी नहीं है। हम अपने माल की दो कोड़ियां देकर, अपने दो लम्हे देकर, क्या हम आंसू के दो कतरे बहाकर क्या अपनी उम्मते मुस्लिमा के लिए दुआएं करती हैं? इस रमजानुल मुबारक में आप सबसे इस्तदा है कि झोलियां फैलाकर सहरी के वक्त, तहज्जुद के वक्त, इफ्तार के वक्त, कयामुल लैल के वक्त, तरावी के वक्त, दौरे कुरान की इन घड़ियों में कसरत से उम्मत मुस्लिमा के मजालिम के खात्मे की दुआएं कीजिएगा, जालिमों के हाथ पलटाने, उनकी चालों के उलटने की दुआएं कीजिएगा, कनूते नाजला को अपने लिए एक दुआ बना लीजिएगा। इंशाल्लाह मैं इंतजामिया से दरख्वास्त भी करूंगी कि कनूते नाजला को आप तक पोस्ट भी कर लें, और दुआओं के हवाले से कोई तरीका कार हम इख्तियार भी करते हैं, लेकिन अल्लाह इनकी दुआएं हम सब की इनके हक में कबूल फरमाए। वो चाहते थे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ बुराई करें, बताएं होता क्या है, जो नमरूद ने चाहा, जो जालिम मुशरिक कौम ने चाहा। आज के बाद जालिमों जाबिरों दुश्मनों से मत डरिएगा, मेरा रब कहता है फला तख्शौकुम वख्शौनी लियुतिम्म निअमती वलअल्लकुम तहतदून। उन्होंने चाहा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ बुराई करें, मगर हमने उनको बुरी तरह से नाकाम कर दिया, और हमने उसे और लूत को बचाकर उस सरजमीन की तरफ निताल गए। यहाँ से फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इराक से फलस्तीन की तरफ मुंतकिल हो गए, और वहीं पर वफात के वक्त तक दावत और तबलीग में मसरूफ रहे, जिसमें हमने दुनिया वालों के लिए बरकतें रखी हैं, और हमने उन्हें इसहाक अता किया, और इस पर याकूब अलैहिस्सलाम, तौहीद परस्तों को फिर अल्लाह नेमतों से तो माला माल करता है ना, याकूब अलैहिस्सलाम और मजीद हर एक को सवाले बनाया, और हमने उनको इमाम बनाया जो हमारे हुक्म से रहनुमाई करते थे, और हमने उन्हें वही के जरिए नेक कामों और नमाज कायम करने और जक़ात देने की हदायत की, और वो हमारे इबादत गुजार थे। लूत अलैहिस्सलाम को हमने हुक्म और इल्म बख्शा, और उसे उस बस्ती से निकाल दिया जो बदकारियां किया करती थी, दर हकीकत वो बड़ी बुरी फासिक कौम थी, और लूत को हमने अपनी रहमत में दाखिल किया, वो सवाले लोगों में से थे। और यही नेमत हमने नूह अलैहिस्सलाम को भी दी, याद करो जब उनसे पहले
उन सबसे पहले उसने हमें पुकारा, हमने उसकी दुआ कबूल की। अंबिया की दुआ कबूल होती है, इसलिए मसनून दुआओं को ज़रूरी याद कर लीजिए। और उससे और उसके घर वालों को कर्ब अजीम से निजात दी और उस कौम के मुकाबले में उसकी मदद की जिसने हमारी आयात को झुटला दिया था। वो बड़े ही बुरे लोग थे, बस हमने उन सबको गर्क कर दिया। इसी नेमत से हमने दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी नवाजा। याद करो वो मौका जबकि वो दोनों एक खेत के मुकदमे में फैसला कर रहे थे जिसमें रात के वक्त दूसरे लोगों की बकरियां फैल गई थीं और हम उनकी अदालत खूब देख रहे थे। उस वक्त हमने सही फैसला सुलेमान अलैहिस्सलाम को समझा दिया, हालांकि हिकमत और इल्म तो हमने दोनों ही को अता किया था। हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बाप बेटा भी हैं और दोनों नबी भी हैं। अल्लाह सुबहाना ताला ने दोनों को हिकमत और नबूवत और हकूमत और ओहदे और इक्तदार और माल से नवाजा था, और इन दोनों बाप बेटे की रुदात जो है ना वो जिक्र और शुक्र की रुदात है। कुछ मुकदमा ऐसा आया था कि एक शख्स था जिसकी बकरियां थी और एक शख्स था जिसके खेत थे। अब खेत वाला जो किसान था उसकी खेती पूरे अरूज पर जोबन पर फसल पक के तैयार कटने को तैयार थी कि रात को बकरी वाले की बकरियां खुल गईं और उसने उनका उसका जाके सारे का सारा बाग जो है उसको बर्बाद कर दिया। अब मुकदमा जो है वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आया और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के दिए हुए इल्म और अदल की हिकमत के साथ फैसला ये किया कि बकरी वाले की बकरियां, जिसकी बकरी ने उनके खेतों को बर्बाद किया था, बकरी वाले की बकरियां लेकर खेत वाले को दे दी। अब ये लोग कुछ जरा मुतमईन नहीं थे। मुकदमा फिर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास आया। याद रखिएगा, कभी कभी इल्म में, फन में, हिकमत में औलादें या शागिर्द अपने उस्तादों और अपने वालिदैन से आगे निकल जाते हैं। और याद रखिएगा, उस्ताद का और वालिद का ये वो रिश्ता है जो इंतहाई बेलौस रिश्ता है। जब किसी वालिदैन के बच्चे उनसे आगे निकल जाएं, किसी माँ को जब कोई ये कहे कि तुम्हारी बेटी तुमसे ज़्यादा सुघड़ है, तुम्हारी बेटी तुमसे ज़्यादा समझदार और सियानी है, तो माँ फूल के बाग बाग हो जाती। शायद किसी बहन के आगे निकलने, किसी भाभी या सहेली के आगे निकलने को हम इतना बर्दाश्त नहीं कर सकते और कभी कभी हसद की एक रमक आ जाती है, लेकिन जब कोई शागिर्द और ख़ास तौर पे दीन के रास्ते में चलने वाला शागिर्द और औलाद उस्ताद और माँ बाप से आगे निकलता है तो उसको उसकी खुशी और राहत और ठंडक ज़रूर महसूस होती है। अल्लाह सुबहाना ताला हमें अपने वालदेन और उस्तादों के लिए और हमारी औलाद और शागिर्दों को हमारे लिए सदकाए जारिया और आँखों की ठंडक भी बना और उनको इल्म, फहम, फन, फरासत और दावत में हमसे बहुत आगे निकलने वाला खुशनसीब बना के हमारी निजात और हमारी बख्शिश का जरिया भी बना। अब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हिकमत से मामूर, उन्होंने जो पैगाम दिया वो उससे ज़्यादा आदिलाना था। उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये फैसला किया कि बकरी वाले की बकरियां खेत वाले के पास उतनी देर रहेंगी जितनी देर बकरी वाला उसकी खेत पर मेहनत मुशक्कत करके उसकी फसल को उसी हालत में वापस लौटा देगा जिसमें वो ख़राब की गई थी। ये ज़्यादा आदिलाना था और ये तस्लीम कर लिया गया। अल्लाह हमें भी ज़िंदगी में अदल करने और अदल की हिकमतें सीखने और समझाने की तौफीक अता फरमाए। दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ हमने पहाड़ों और परिंदों को मुसक्कर किया। असल में ना ये बाप बेटा जो है ना, इनकी रुदाद शुक्र की रुदाद है। अल्लाह ने इनको बहुत सी नेमतों से नवाजा और मालामाल किया था। और वो जो कायदा हमने उस दिन पढ़ा था ना, लाइन शकर तुम ला अजीदन्नकुम, वो पूरे का पूरा ना इन बाप बेटे की ज़िंदगी में नज़र आता है। अल्लाह ने नेमतें दी, इन्होंने नेमतों का शुक्र किया और अमली शुक्र किया कि उन नेमतों को अल्लाह की रज़ा और अल्लाह के बंदों के लिए जब खर्च करते थे तो अल्लाह उनको मज़ीद नवाजता था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की जो ये रुदाद है वो क्या थी कि अल्लाह सुबहाना ताला ने ना हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को खुशलहानी यानी खूबसूरत आवाज़ दी थी। तो इस खूबसूरत आवाज़ से वो क्या करते थे, शुक्र का तरीका था ना कि जिस रब ने खूबसूरत आवाज़ दी है ना, उस आवाज़ को उस रब की तस्बीह के लिए, हम्द व सना के लिए, उसकी चर्चों के लिए, उसकी दावत के लिए इस्तेमाल करते थे और उसकी हम्द व सना करते फिरते थे। अल्लाह को ये शुक्र की अदा इतनी पसंद आई कि ला अज़ीदन्नकुम की जो सुन्नत इलाही है उसके हवाले से अल्लाह सुबहाना ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वह आतैना दाऊद अज़्ज़बूरा, उनको ज़बूर से नवाज दिया। अब ज़बूर क्या थी, इसने बुनियादी तौर पर अल्लाह के अहकामात नहीं थे, अवामिर और नहीं थे, ये
हमदिया मंजूम तरानों पर मुश्तमिल थी। इसमें अल्लाह सुबहाना ताला की हमदो सना के कुछ तराने थे। अब जब ये नेमत मिल गई तो फिर तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम हद से बढ़ गए और अब हर वक्त जबूर को अपनी जबान पर जारी रखते। अल्लाह सुबहाना ताला को शाकिर की ये अदा और भाग गई। और फिर जब वो हमद करते थे तो अल्लाह ने परिंदों को और पहाड़ों को ये हुक्म दे दिया कि दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ हम नवा होकर उनके साथ मिलकर तस्बीह करें। क्या खूबसूरत मंजर होता होगा ना, खुला डेजर्ट और पहाड़ और नखलिस्तान और गुलिस्तान, और उनमें फजर के बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह की हमदो सना और जबूर की आयात, और वहां पर सात परिंदे और पहाड़ जो हैं वो गूंज रहे होंगे, अल्लाहुम्मा जालनी सबूरम व जालनी शकूरा। अल्लाह ने फरमाया कि हमने परिंदों को मुसक्खर कर दिया जो तस्बीह करते थे, इस फेल के करने वाले हम थे, और हमने तुमको फायदे के लिए जिरा बनाने की सनद दी ताकि तुम एक दूसरे की मार से बचाएं, फिर क्या तुम शुक्रगुजार होगे। अल्लाहुम्मा जालनी सबूरा व जालनी शकूरा। और सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए हमने तेज हवा को मुसक्खर कर दिया था जो उसके हुक्म से उस जमीन की तरफ चलती थी, जिसे हमने बरकतें अता फरमाई हैं, और हम हर चीज़ का इल्म रखने वाले थे। शयातीन से शैतानों में से हमने बहुत सों को उसका ताबे कर दिया था जो उसके लिए गोते लगाते थे और उसके सिवा दूसरों का काम करते थे, उन सब के निगरान हम ही थे। और यही होशमंदी हिकमत और इल्म की नेमत हमने अय्यूब अलैहिस्सलाम को दी थी जब उन्होंने क्या पुकारा था, इज़नादा रब्बहू, आयत नंबर 83 हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की दुआ है। बीमारी में शिफा मिली थी, इस दुआ को हर बीमारी के लिए अपनी नमाज में पढ़ लीजिए या नमाज के अदर। रब्बी अन्नी मस्सानिया जुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन। अल्लाह ने क्या किया, अल्लाह सुबहाना ताला ने जब उन्होंने दुआ की कि अल्लाह मुझे बीमारी लग गई है और तू अरहमुर राहिमीन है, तो हमने उसकी दुआ कबूल की और जो तकलीफ उसे थी उसको दूर कर दिया, और उसके अहले खाना ही नहीं दिए बल्कि उसके साथ इतने और भी अपनी खास रहमत के तौर पर। और इसमें एक सबर है, सबक है इबादत गुजारों के लिए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की रुदाद सबर की रुदाद है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को जैसे हम देखते हैं ना कि हज़रत इब्राहिम को एक चीज़ दी और एक चीज़ नहीं दी, हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान को नेमतों से माला माल करके आजमाया, हज़रत दाऊद की आजमाइश डबल थी, दिए गए थे फिर लिए गए थे और फिर दिए गए थे, तो ये आजमाइश हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की थी। हदीस से हमें पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह तआला की रवायत से हदीस आती है कि जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की आजमाइश शुरू हुई तो वो नेमतों से माला माल थे। अहले मशरिक में, पीपल ऑफ द ईस्ट में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से ज़्यादा नेमतों वाला मालदार शख्स कोई नहीं था। जवान थे, ताकतवर थे, सेहत थी और बहुत कसरत से माल दिया। पीपल ऑफ द ईस्ट में सबसे ज्यादा मालदार शख्स हज़रत अय्यूब, तारीख में इनका तस्करा मौजूद। इनके माल के जरिए ये थे कि इनकी खेती बाड़ी और इनका एग्रीकल्चर और ज़राअत बहुत था और इससे बहुत माल कमाते थे। इनका बहुत बेहतरीन तिजारत और इनका फिक्र माश और तिजारत बहुत बढ़ती और फलती फूलती थी। और फिर उसके बाद अगर हम देखें तो बहुत से मवेशी थे जो इनका बहुत बड़ा जरिया माश थे। कसीर अहले खाना थे, बहुत से बच्चे और औलाद थी, तो गोया अल्लाह ने सभी नेमतें दी थी। लेकिन इतनी कसरत नेमत में भी वो जो कहते हैं ना, ऐश में याद खुदा नहीं भूला था और तैश में खौफ खुदा नहीं भूला था, इतनी नेमतों की कसरत के बावजूद इन्हीं के अंदर होके, इन्हीं के अंदर बिजी होके, इन्वॉल्व होके रह नहीं गए थे और ना ही मस्त होके गाफिल हो गए थे। कसरत से इबादत करते थे, कसरत से इबादत करते थे। और फिर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को भी आजमाने के लिए, और साथ ही बस्ती के लोगों के दिलों में शैतान ने एक वसवसा और फितना सा डाला था, और वो ये कहते थे कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास तो इतनी नेमतें हैं और इतना माल है और वो फिक्रे माश के धंधों और परेशानियों से इतने आज़ाद हैं, तो इसीलिए वो इबादत करते हैं। मतलब कौम के लोग ये कहते थे और बस्ती और बरादरी के लोग ये कहते थे कि इनके पास तो इतना माल है दैट ही हैज ऑल द टाइम इन द वर्ल्ड, इनको तो फिक्रे माश के और गमे रोजगार के कोई फिक्र ही नहीं है, तो इसलिए अगर ये इबादत करें तो फिर तो
वो तो कर ही सकते हैं, हम फिक्रे माश की वजह से नहीं कर सकते। तो उनको भी गलत साबित करने के लिए और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को भी आजमाने के लिए फिर उनकी आजमाइश का दूसरा सिलसिला जो शुरू हुआ कि इनकी नेमतें जो हैं वो पै दर पै एक के बाद दूसरी छिनती चली गई। हमें पता चलता है कि उनकी सारी खेती बाड़ी, उनके खेत जो हैं वो सब खराब हो गए, बर्बाद हो गए। फिर उनके कारोबार और उनके तिजारत के अंदर जो है वो सारा नुकसान और खसारा और घाटा हो गया। मवेशी सारे खलाक हो गए, अहले खाना भी एक एक करके खलाक हो गए। तन्हा, अकेले, मुफलिस, फकीर, माशी इकोनॉमिक क्राइसिस का शिकार हो गए। अब तन तनहा, अकेले, मुफलिस, फकीर, सेहत ही बच गई थी, फिर सेहत भी ले ली गई। सारी का सारी जिस्म की खाल के ऊपर आबले, बॉयल्स, ब्रिस्टल्स और पस्ट्यूल्स, इतने जख्म और इतने पस्ट्यूल्स बन गए कि कोई चार उंगलियों की जगह ऐसी नहीं थी जहां पे कोई गहरा जख्म और आबला नहीं था। और इसराइलियात में, तौरात और इंजील में तो यहां तक भी आता है कि उनके उनके उन आबलों में और उन जख्मों के अंदर कीड़े भी पड़ गए थे। अब तन्हा है, ना कोई खिलाने को, ना कोई पिलाने को, ना कोई हमदर्दी करने को, ना माल है, ना रिस्क की कोई कफालत करने वाला है। इतनी मुश्किल हालत है, इतनी मुश्किल हालत है, इसमें भी इबादत और सब्र का तरीका जारी है। अदी बिन हातिम रजी अल्लाह तआला की रवायत से अल्फाज हैं कि इस मौके पर हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया था। उन्होंने फरमाया कि या अल्लाह, तूने मुझे कसरत नेमतों से नवाजा, लेकिन तू जानता है कि उन कसीर नेमतों की हालत में भी मेरा नरम गरम बिस्तर तैयार होता था और मैं रातों को तेरे हजूर कयाम के लिए हाजिर होता था और मैं अपने नफ्स को ये कहकर रोक देता था कि तू इन आसाइशों, इन राहतों के लिए पैदा नहीं किया गया। और अब अल्लाह, जब तूने मुझसे मेरी सारी नेमतें छीन ली हैं, जब तेरी तूने मुझे वो नेमतें दी थी तो मैं इनमें मसरूफ रहता था, यानी कुछ हद तक मैं इनमें प्री ऑक्यूपाइड, कुछ इनको लुक आफ्टर, कभी जानवर, कभी मवेशी, कभी खेती बाड़ी में मैं कुछ बिजी और प्री ऑक्यूपाइड होता था। लेकिन अल्लाह, जब तूने अब मुझसे मेरी सारी नेमतें ले ली हैं तो मेरा दिल तेरे लिए खाली हो गया, मेरा दिल तेरे लिए खाली हो गया। या अल्लाह, अब तेरे और मेरे दरमियान कुछ हायल नहीं। पहले तो मेरे खेत, मेरे मवेशी, मेरे कारोबार, मेरे अहले खाना थे ना, वो मेरा वक्त, मेरी सलाहियतें, मेरी तवज्जो ले जाते थे और बहुत सा टाइम और वक्त उनमें खप जाता था। लेकिन अब आई एम डिप्राइव्ड ऑफ ऑल, अब मेरे और तेरे दरमियान कुछ हायल नहीं। और फिर साथ क्या फरमाते हैं, अल्लाह अगर तेरी इस रहमत को शैतान जान ले, कोया इस हालत को भी क्या कह रहे हैं, इस हालत को भी अल्लाह की रहमत कह रहे हैं। याद रखिएगा, शाकिर और साबिर रहने का ताल्लुक हमारी नेमतों की कसरत से नहीं है। इट इज एन आउटलुक टू लाइफ, इट इज द वे वी लुक एट लुक टूवर्ड्स लाइफ। इस हालत में भी कह रहे हैं कि अल्लाह तेरी इस रहमत को अगर शैतान जान ले तो वो मुझसे बहुत हसद करेगा, इलाही मुझ पर करम कर, मुझे उसके वसवसों से बचा ले। तो ये वो कितने प्यारे अल्फाज हैं कि उस डिप्राइव्ड हालत में भी अल्लाह के हजूर खड़े हो रहे हैं और समझ रहे हैं कि अब मैं फारिग हो गया हूं अल्लाह के लिए, अब आई हैव ऑल द टाइम इन द वर्ल्ड फॉर इबादत और मुझे कोई चीज डाइवर्ट नहीं करती, डिस्ट्रैक्ट नहीं करती, डिस्टर्ब नहीं करती, ना अहले खाना, ना कारोबार, अब मैं और मेरा अल्लाह। ये आउटलुक है और ये सब्र अय्यूब है। और फिर उस मौके पर दुआ की कि अल्लाह मुझे तकलीफ ने छू लिया। और ये दुआ भी इतनी प्यारी दुआ है, इसमें ये नहीं कह रहे कि अल्लाह मैं भूखा हो गया हूं, मैं मुफलिस हो गया हूं, मैं फकीर हो गया हूं, मैं तन्हा हो गया हूं, मेरा कारोबार खत्म हो गया, मुझे खसारा हो गया, मेरे मवेशी मर गए, मुझे बीमारी आ गई है, मुझे बुखार सताता है, मुझे दवा नहीं मिलती, मेरे जिस्म में आबले हैं, मेरे आबलों में कीड़े हैं। कोई शिकवा शिकायत नहीं है, कोई किसी किस्म की नाराजगी नहीं है, कोई हालत जार बयान करना नहीं है, क्योंकि रब की पहचान है ना कि वो समी है, वो सुन रहा है, वो देख रहा है, बसीर, वो देख रहा है मेरी क्या हालत है, वो देख रहा है मेरी सिचुएशन को। और उसके बावजूद अगर वो तकलीफ दे रहा है तो कोई ना कोई खैर है। ऑल व्हाट ही सेज इज रब्बी अन्नी मसानी अज़ुरु, अल्लाह बस मुझे तकलीफ ने छू लिया है ना, और तू तो सभी कुछ जानते, मैं रुदाद में रोना क्या रो, रब्बी अन्नी मसानी अज़ुरु अंत अरहमुर राहिमीन, बस तू बड़ा रहम करने वाला, मुझ पर रहम कर दे, हकीम जब तू चाहेगा तू रहम कर दे। कितना तवक्कुल है, कितनी कनात है, कितनी खूबसूरत है ये दुआ करने का तरीका और ये सब्र की हद। उस वक्त भी कोई शिकवा शिकायत नहीं, ये सब्र अय्यूब।
अल्लाह ने ये दुआ भी सुनी, अल्लाह को वो सब्र भी पसंद आया। इन अल्लाह युहिब्बुस्साबरीन कैसे हुआ? अल्लाह सुबहाना ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप अपनी एड़ी मारें और ज़मीन में से वो चश्मा फूटेगा। ये चश्मा कौन से ज़मीन के खित्ते पर था, क्योंकि मुझे हमेशा बाद में सवाल आते हैं, वो चश्मा किसका था, कहाँ था, अब है अब नहीं है? हदीस में कोई रुदात मौजूद नहीं है, सो हमें इसकी कुरेद और टोमे जाने की ज़रूरत नहीं है। और हमें पता है हॉट वाटर स्प्रिंग्स हैं, सल्फर स्प्रिंग्स हैं, जो सेहत और स्किन की कितनी बीमारियों की शिफा का ज़रिया बनती हैं। इट कुड बी एनी वन ऑफ दोज स्प्रिंग्स। बस वो कोई शिफा का चश्मा फूटा, अल्लाह की मौजा हुआ, उससे गुसल किया और खाल की सारी बीमारी जो है वो जाती रही। और अल्लाह ने फिर अहले खाना भी लौटा दिए। अभी आपने पढ़ा, अल्लाह ने अहले खाना भी लौटाए, माल भी लौटाया, सारी नेमतें लौटाई। और बुखारी की हदीस है ना कि अल्लाह ने लौटाई तो अपनी शान से लौटाई। अल्लाह देता है ना तो फिर झप्पड़ फाड़ के ही देता है। कितना प्यारा सा तरीका है वो बुखारी की हदीस कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अपने सहन में गुसल कर रहे थे तो एक बदली सी उनके सहन पर आई और वो बदली से ना सोने की टिड्डियां बरसने लगी। पूरी बस्ती पर नहीं है, हमसायों पर भी नहीं है, सिर्फ ये बारान रहमत सोने की टिड्डियों की बारिश जो है ना वो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के सहन में होने लगी। और जब ये सोने की टिड्डियों को बरसते हुए देखा तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम उनको समेट के अपने दामन में इकट्ठा करने लगे तो फिर आवाज़ आई, अय्यूब क्या भेरस आ गया? हाँ, कि महरूमी के बाद अब सोने की टिंडियां, माली तंगी के बाद अब सोने की टिंडियां देखी हैं, तो क्या हिरस और लालच आ गया कि ये सोना समझ के समेट रहे हो? तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने बड़ा प्यारा जवाब दिया, इलाही तेरी रहमत को समेटने के लिए अपनी झोली भर रहा हूँ। ये बारिश क्या है? वो तो बराने रहमत है, मैं सोने को नहीं समेट रहा हूँ, ये बरसती हुई बारिश तेरी रहमत है जो मेरी तरफ आ रही है, तो मैं तेरी रहमत को समेटने के लिए झोली भर रहा हूँ। اللهم رحمتك ارجو فلا تقلني الى نفسي من طرفه عين واصلح لي شاني كله لا اله الا انت। अल्लाह सुभाना ताला हमें ये रुदातें पढ़ने, हमारी ताकत से ज़्यादा तो हम पर बोझ ही ना डालना, लेकिन अल्लाह सुबहाना ताला जब तू हमें किसी तकलीफ़ से आजमाए तो ये रुदातें याद रखने, इनके पैगाम, इनके नमूने, इनके उस्वा के नमूनों को अपना कर अपने पर्चे आजमाइशों के रब पसंद तरीके से ज़िक्र, शुक्र और सब्र और तवक्कुल से हल करने की तौफीक अता फरमा। और यही नेमत इस्माइल और इदरीस और ज़िलकिफ़ल को भी दी। ये सब साबिर थे और उनको हमने रहमत में दाखिल किया, वो सालेहीन में से थे। और किसको? वज़ुन्नून, मछली वाले को भी हमने नवाजा जब वो बिगड़ के चला गया। अब यहाँ पे देखिएगा कि हज़रत इनका, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़िया है, पिछले ज़िक्र शुक्र और सब्र के वाक़ियात हैं, और यहाँ पर जब एक नबी से बेसब्री का मामला बशरी तकाजों पर हुआ तो उसकी रुदात सुनाई गई। वहाँ पे रहमतें मिल रही हैं, यहाँ पर अल्लाह की तरफ से पकड़ आ गई। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को कहीं जुन्नून, कहीं साहिबुल क़ूत, कहीं यूनुस कहकर कुरान में पुकारा गया है। किस्सा सूरा यूनुस में भी आया है, सूरा अंबिया में भी आया है और सूरा सोफ़ात में भी आया है। इनका इलाका जो था, अगर हम देखें तो दजला का जो मशरकी किनारा है वो नैनवा की बस्ती इनका इलाका था। और अगर हम पीरियड देखें तो 760 से लेकर 784 इनका नबूवत का दौरानिया था। अपनी कौम की तरफ भेजे गए थे लेकिन कौम बुत परिश्त, मुशरिक, नाफरमान, सरकश, नबी की बातों पर कान ना धरने वाली, अंधी बहरी बन के गिरने वाली। लेकिन हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम की ज़िद्द और ढिटाई से परेशान और कुछ हद तक जल्दबाजी करके, बेसब्री करके चले गए अपनी कौम को हिजरत का हुक्म अल्लाह की तरफ आने से पहले। अल्लाह जल्दबाजी को भी पसंद नहीं करता, अल्लाह बेसब्री को भी पसंद नहीं करता। और ये रुदाद मक्का के आखिरी दौर में इसलिए सुनाई जा रही है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्र और शुक्र का पैगाम दिया जाए और ये रुदाद सुनाकर इस बात की तरफ माइल किया जाए कि जब तक हुक्म खुदाबंदी नहीं आएगा आप मक्का से हिजरत के लिए कदम नहीं निकालेंगे, चाहे कितनी तकलीफें क्यों ना आए। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम निकलने का इरादा करके जब बस्ती से कौम को छोड़ के तमाम हुज्जत होने से पहले छोड़ गए, एक दरिया में किश्ती पर सवार हुए, कश्ती मझधार में तूफान में फंसी और उस दौर के लोगों के तरीके के मुताबिक जो मल्ला था उसने कहा कि अब कश्ती में कोई आका से भागा हुआ गुलाम है। हाँ, था तो सही।
तो हम क्या करते हैं फैसला करने के लिए, हम कुरानदाजी कर लेते हैं। एक दफा कुरानदाजी हुई, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला लेकिन अपनी कौम में मुअज्जिज़ और मोतबर थे। दूसरी दफा कुरानदाजी हुई, फिर नाम निकला। तीसरी दफा कुरानदाजी में जब नाम निकला तो अब अदल के अलावा कोई तकाजा नहीं था। उन्होंने उठा के हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को समुन्दर की मौजों के हवाले कर दिया। होता क्या है? होता वो नहीं जो नबी चाहता है, होता वो है जो अल्लाह चाहता है। और जब अल्लाह कुछ चाहता है तो उसके असबाब और वसाइल खुद ब खुद बना लेता है। अल्लाह के हुक्म से एक बहुत बड़ी मछली आई, क्योंकि समुंदर भी, पहाड़ भी, दरिंदे भी, सब अल्लाह के हुक्म में। समुंदर की उस बेल मछली ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को निगल लिया, मछली के पेट के अंदर लॉक डाउन। मछली के पेट के अंदर तन्हा है, खामोशी है, अंधेरा है, और फिर ना खाना है ना पीना है, और फिर उसके अंदर तड़प तड़प के, सिसक सिसक के जान देने का इम्कान नहीं, बहुत हद तक यकीन भी है। कोई गम गुसार नहीं, कोई साथी नहीं, कोई रोशनी की किरण नहीं, कोई कयाम और तुआम का बंदोबस्त नहीं। मुश्किल जब आती है तो नबियों का और कौम का और कुरान ने क्या बताया, ये तुम्हारे अपने हाथों की लाई हुई है। तकलीफ के आते वक्त इस्तग़फार का करना अंबिया का भी तरीका, कुरान का भी पैगाम। और इस्तग़फार के हवाले से हदीस दोहरा लीजिए, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की रुदाद इस इस्तग़फार की हदीस की तशरीह करती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई शख्स इस्तग़फार को अपने लिए लाजिम करता है, इस्तग़फार का मतलब होता है गुनाह को मानना, इतराफ का करना, तौबा करना और फिर इस्लाह की तरफ जाने का वादा करना। जब कोई शख्स इस्तग़फार को अपने लिए लाजिम पकड़ता है तो तीन काम जो वादा है, अल्लाह सुबहाना ताला उसके दिल को सकीना देते हैं, उसके लिए हर मुश्किल से निकलने का रास्ता आसान करते हैं, और उसको रिस्क वहां से देते हैं जहां से उसको उम्मीद भी नहीं होती। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली की पेट में क्या फरमाया था, अंधेरे में, तारीकी में, लॉकडाउन में, आज के लिए नमूना देख लीजिए, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका, अल्लाह तू पाक है, तू नहीं ज्यादती करता, तू नहीं हक तल्फी करता, तू नहीं जुल्म करता, इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, अल्लाह मैंने ही अपनी जान पर जुल्म किया था तेरी नाफरमानी करके, तेरी सरकशी करके, जल्दबाजी करके, तेरे हदूद से तजावुज करके। एतराफ़े ख़ता था, इस्तग़फ़ार था। अल्लाह ने क्या किया उस तन्हाई में, उस लॉकडाउन में, मछली के पेट के अंदर अल्लाह ने सकीना दे दिया, पुरसकून कर दिया। अल्लाह ने मछली के पेट से निकलना, इट्स लाइक नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, इट लुक्स लाइक नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, लेकिन अल्लाह ने इतनी बड़ी मुश्किल से निकलना आसान कर दिया। आज के बाद जब तकलीफ हो इस्तग़फार जरूर कीजिएगा। आपको शायद दूर दूर तक लग रहा होगा मैं इस तकलीफ से नहीं निकल सकती, इस्तग़फार करेंगे अल्लाह निकाल देगा। अगर मछली के पेट से निकल सकते थे तो मैं और आप हर बहरान से निकल सकते हैं। आज हम इस कोरोना के वबाल से भी निकल सकते हैं अगर मेरी कौम जाती और इज्तमाई तौर पर इस्तग़फार को अपने लिए लाजिम कर ले। और अल्लाह तो तकलीफ देता है, इसलिए अल्लाहुम यतज़र्रऊन, ताकि वो गिड़गिड़ाएं, आजी करें, इनकसारी करें और इस्तग़फार करें। अल्लाह सुबहाना ताला ने मछली को हुक्म दिया और उन्हों मछली ने उस उनको उनको उघल के साहिल समुंदर पर फेंक दिया। और साहिल समुंदर पर कैफियत कुरान बताता है, फा हुवा सकीम, फा हुवा कजीम, गम से भरे हुए थे, बीमारी से निढालते, पूरे स्किन के, जिस्म की स्किन वो मछली के पेट के एसिड्स और तेजाब की वजह से डिब्राइड हो गई थी, उतर गई थी। अब इस हालत में तीसरा हिस्सा हदीस का है कि अल्लाह रिस्क वहां से देता है जहां से उसको उम्मीद भी नहीं होती। उम्मीद नहीं थी, अल्लाह के हुक्म से अकेले है, ना अहले खाना है, ना कौम है, ना बरादरी है, ना माल है, ना रिस्क है, ना खिलाने वाला है, ना पिलाने वाला है, ना इयादत करने वाला है। अल्लाह के हुक्म से कद्दू की बेल उग गई थी, हिल भी नहीं सकते थे, कद्दू की बेल उग गई थी, उसके पत्ते चौड़े होते हैं, उसने साया कर दिया साहिल समुंदर पर, कद्दू के पत्तों के ऊपर मक्खी नहीं आती वहां पर, जख्म स्किन के सारे बच गए, शिफा आसान हो गई। और हदीस से पता चलता है अल्लाह रिस्क वहां से देता है जहां से उसको उम्मीद नहीं होती। पहम सुबह शाम एक हिरनी आती थी और दो दफा दूध पिला के चली जाती थी। इस्तग़फार की बरकतों और फजीलतों को और इस्तग़फार के नतायज को अपने लिए लाजिम कर लीजिए। और उधर कौम जिनको नबी छोड़ के चले गए थे तमामे हुज्जत से पहले, जब उन्होंने काले बादलों को आते हुए देखा था, अजाब के असरात को उमड़ उमड़ के आते हुए देखा था, तो कौम ने भी क्या किया था, कौम ने भी अपने गुनाहों का इस्तग़फार किया था। हमें पता चलता है कि सारी की सारी कौम खुले मैदान में, खुले आसमान के नीचे निकल आई थी।
अजाब की अलामतें देखी थी, जैसे आज अजाब नजर आ रहा है, सारी कौम निकल आई, सारी कौम निकल आई थी, मर्द औरतें बूढ़े बच्चे सब निकल आए थे, और वो रो रो के अल्लाह के आगे गिड़गिड़ा रहे थे, गिरिया और जारी कर रहे थे, बच्चे बिलबिला रहे थे। यहां तक कि मैंने तारीख की किताबों में पढ़ा कि उनके जो बकरियों के बच्चे, उनके गाय के बच्चे हैं, वो भी ममिया रहे थे। पूरी कौम ने गिरिया और जारी की, इस्तग़फार किया, अतब अज़ाब टल गया था, क्योंकि नबी की तरफ से तमाम में हुज्जत नहीं हुआ। फर्द की नबी की सुन्नत भी देख लीजिए, इस्तग़फार ने तकलीफ को टाल दिया था, रिस्क को खोल दिया था, सकीना दे दिया था। कौम ने इस्तग़फार किया, आफत आ रही है, खुल खुल के आ रही है, पूरी इतनी बड़ी तरक्की याफ्ता कौमों को बर्बाद कर रही है, हलाकतों के अंबार लगा रही है। एक ही तरीका है, रब की तरफ पलट आना है, इस्तग़फार करना है, झोली फैलानी है, इस्लाह का वादा करना है, और सिर्फ वादा नहीं, इस्लाह की तरफ पलट आना है। कुरान को थाम लीजिए, निजाम को थाम लीजिए, नमाज को पकड़ लीजिए, और अपनी कमियों की इस्लाह की तरफ आ जाइए। लोग आज तकलीफों में आयत करीमा को तजवीज करते हैं, और फिर 1,25,000 दफा आयत करीमा पढ़ने का तरीका इख्तियार करते हैं। बल्कि मैंने कुछ महफिलें देखी कि लोगों को तकलीफ की हालत में जमा कर लेते हैं, और फिर गुठलियां रख लेते हैं, और फिर अंधेरा कर लेते हैं, और फिर पानी के प्यालों में तस्बीहात रखते हैं, ट्राइंग टू कॉपी एंड साइमुलेट द एग्जैक्ट सिचुएशन। अरे सिचुएशन और माहौल ना कॉपी करें, नबी की सुन्नत कॉपी करें। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने 1,25,000 दफा नहीं कहा था, और फिर कुछ लोग कहते हैं कि ये गर्म होता है, कुरान की आयात गर्म सरद नहीं होती हैं, ये तो ईमान की हरारत देती हैं, वो और बात है। और हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने 1,25,000 दफा नहीं कहा था, इवन अगर वंस, इवन अगर थ्राइस कोई अपनी गुनाह को महसूस करके रो के रूठे हुए रब को बख्शिश तलब करके इस्लाह का वादा कर लेगा, तो दैट माइट बी सफिशिएंट एज वेल। अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सुबहाना ताला ने फरमाया, मछली वाले को भी हमने नवाजा, याद करो जब वो बिगड़ के चला गया तो, और समझा था कि हम गिरफ्ती नहीं करेंगे, आखिर को उसने तारीकियों में से पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, नहीं कोई खुदा मगर तू पाक है, तेरी ज़ात बेशक मैंने ही कसूर किया था। तब हमने उसकी दुआ कबूल की, गम से उसको निजात बख्शी, और उसी तरह हम मोमिनों को बचा लेते हैं। और ज़करिया जबकि उसने अपने रब को पुकारा था, ए परवरदिगार मुझे अकेला ना छोड़, बेहतरीन तो तू ही वारिस है, बस हमने उसकी दुआ कबूल की, उसे यहया अता किया, उसकी बीवी को उसके लिए दुरुस्त किया। ये लोग नेकी के कामों में दौड़ धूप करते थे, और हमें रग़बत और खौफ से पुकारते थे, और हमारे आगे झुके हुए थे। दुआएं किन की कबूल करता है? अल्लाह नबियों की दुआएं कबूल करता है। अल्लाह नेकी के काम में दौड़ धूप करने वालों की, अल्लाह को रग़बत और खौफ से पुकारने वालों की, और अल्लाह के आगे झुक झुक जाने वालों की रकू और सजूद में दुआएं कबूल करता है, और अल्लाह की फरमा बरदारी करने वालों की दुआएं। और वो खातून जिसने अपनी इस्मत की हिफाजत की थी, हमने उसके अंदर अपनी रूह फूंकी, और उसे और उसके बेटे को दुनिया भर के लिए निशानी बना दिया। ये तुम्हारी उम्मत हकीकत में एक उम्मत है, और मैं तुम्हारा रब हूँ, तुम मेरी इबादत करो। मगर ये लोगों की कारिस्तानी है कि उन्होंने आपस में अपने आप को दीन के टुकड़े कर दिया। सबको हमारी तरफ पलटना है, फिर जो नेक अमल करेगा, सिर्फ नेक अमल नहीं, इस हाल में कि वो मोमिन भी है, तो उसके काम की नकदरी नहीं होगी, उसे हम लिख रहे हैं। और मुमकिन नहीं है कि जिस बस्ती को हमने हलाक कर दिया वो फिर पलट सके, यहां तक के जब याजूज और माजूज, कल भी हमने रुदात पढ़ी थी, खोल दिए जाएंगे। ज़ुल्करनैन ने दीवार लगा के बंद कर दिया था, नकब लगा के, अभी वो तोड़ नहीं सकते, जब अल्लाह का हुक्म होगा तोड़ेंगे, फिर वो खोल दिए जाएंगे, हर बुलंदी से निकल पड़ेंगे, वादे बरहक के पूरे होने का वाकया करीब आ लगेगा, तो यकरक उन लोगों के दीदे फटे के फटे रह जाएंगे जिन्होंने कुफर किया। क़यामत काफरों और बदतरीन लोगों पर बर्पा होगी, अल्लाह हमें उनमें ना बनाए। कहेंगे हाय हमारी कमबख्ती, हम इस चीज़ की तरफ से गफलत में थे, बल्कि हम तो खताकार थे, बेशक तुम और तुम्हारे माबूद जिन्हें तुम पूछते हो जहन्नुम का ईंधन है, वहाँ तुम्हें जाना है, अगर ये वाकई खुदा होते तो वहाँ ना जाते, इन सब को हमेशा इसी में रहना है, वहाँ फुनकारे मारेंगे, और हाल ये होगा कि उसमें कान पड़ी आवाज़ सुनाई नहीं देगी। रहे वो लोग जिनके लिए हमारी तरफ से भलाई का पहले फैसला हो चुका है, तो वो यकीनन उस जहन्नुम से दूर रखे जाएंगे, उसकी तो सरसराहट भी नहीं सुनेंगे, और वो हमेशा हमेशा अपनी मन भाती चीजें किन के लिए,
जो रब पसंद जिंदगी गुजारते थे उनके लिए मन पसंद आखरत, और जो मन पसंद जिंदगी गुजारते थे उनके लिए ना पसंद आखरत। हमेशा मन भाती चीजों में रहेंगे, इंतहाई घबराहट का वक्त उनको जरा परेशान नहीं करेगा, और मलाइका बढ़ बढ़ के उनको हाथों हाथ लेंगे। ये तुम्हारा वही दिन है जिसका तुमसे वादा किया जाता था, और वो दिन जबकि आसमान को हम यूं लपेट के रख देंगे जैसे तुमार में औराक लपेटे जाते हैं। जिस तरह पहले हमने तख्लीक की इब्तिदा की थी उसी तरह हम उसका आदा करेंगे। ये एक वादा है हमारे जिम्मे में, और ये काम हमें बहरहाल करना है। और जमूर में हम नसीहत के बाद ये लिख चुके हैं कि जमीन के वारिस हमारे नेक बंदे होंगे। किसके जमीन के? जन्नत की जमीन के वारिस। उसमें एक बड़ी खबर है इबादत गुजारों के लिए। हमने जो तुम्हें भेजा है तो दरअसल दुनिया वालों के हक में हमारी रहमत है। उनसे कहो मेरे पास जो वही आती है वो ये है कि तुम्हारा रब सिर्फ एक है, फिर क्या तुम सरया ताज झुकाते हो? अगर वो मुंह फेरे तो कह दो, मैंने अललान तुम्हें खबरदार कर दिया है। अब ये मैं नहीं जानता कि वो चीज़ जिसका तुमसे वादा किया जा रहा है करीब है या दूर। अल्लाह वो बातें भी जानता है जो बआवाज़ बुलंद कही जाती हैं, और वो भी जो तुम छुपा कर करते हो। मैं तो समझता हूँ कि शायद ये देर, दुनिया की ज़िंदगी की ताखीर तुम्हारे लिए एक फितना है, और तुम्हें एक ख़ास वक्त तक मज़े करने का मौका दिया जा रहा है। अल्लाह इस ज़िंदगी की मोहलत अमल को हमारे लिए फस्तबिकुल खैरात करके हमारे लिए जन्नत के हसूल का ज़रिया बना दे। आखिरकार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे हक, मेरे रब, हक के साथ फैसला कर दे, और लोगों जो बातें तुम बनाते हो उनके मुकाबले में हमारा रब रहमान ही हमारे लिए मदद का सहारा है। अल्लाह हम सब का मुहाफिज बन जा, हमारा, हमारी औलादों का, हमारी नस्लों का। अल्लाह इनके दीन की, इनके इस्लाम की, इनके ईमान की, इनकी नमाजों की, इनके कुरान की, इनकी हया इज़्ज़तों आबरुओं की हिफाजत फरमा। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन।